Guys, morning and afternoon and evening, whomsoever is looking, whatever time. सबसे पहले आपको याद दिला देता हूँ मालिक हमने किया क्या था, राइट? सबसे पहले हम लोगों ने कल क्या किया था? कल हम लोगों ने इनकम की डेफिनेशन को सिर्फ छुआ, जिसमें हम लोगों ने कैपिटल रिसीट एंड रेवेन्यू रिसीट की बात करी, राइट? मैं जब जब भी डेली आऊँगा मैं आपको कल का रिवाइज करवा दूंगा क्या हुआ है, या इंपॉर्टेंट पार्ट पिछला जो रहेगा वो रिवाइज करवा दूंगा. जब मैं रिविजन करवा रहा हूँ आपसे रिक्वेस्ट है कि तुरंत कल के पेजेस खोलें और उस पेजेस को बस गो थ्रू कर लें, राइट? अब डीटी की पढ़ाई साथ साथ में कैसे करें? डीटी की पढ़ाई साथ साथ में करने का बहुत सिंपल लॉजिक है. आज जितना मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, राइट, आपने जाना है वापस से उतना एक बार गो थ्रू करना है. दूसरे दिन जब मैं रिवाइज कराऊंगा तब आपको बस उसको ओवरलुक कर लेना है फटाफट, ठीक है? ओके, सो सबसे पहले हम लोगों ने ये देखा, क्या बोलते अपने इनकम, इनकम की डेफिनेशन 224 के अंदर में लिखी थी, लेकिन हमने डेफिनेशन को अभी तक के छुआ नहीं है. हालांकि इनकम कैसे निकाली जाती है उसका बहुत सिंपल क्राइटेरिया हम लोगों ने कैपिटल रिसीट और रेवेन्यू रिसीट के माध्यम से देख लिया, राइट? इसके बाद हम लोग गए थे ये समझने के लिए कि इनकम तो है, टैक्सेस लेवी करने का पावर कहां से आ रहा है? आर्टिकल 246 से ये पावर आ रहा है, रीड विथ शेड्यूल 7. यूनियन को पावर दिया है टैक्स कलेक्ट करने का ऑन इनकम एंड एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स कलेक्ट करने का पावर हैज बीन रेस्टेड विद द आर्टिकल नंबर 46, यस और नो? देन वी हैव गॉन टू द अनदर थिंग, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एग्जम्पशन एंड डिडक्शन, यस और नो? राइट, एग्जम्पशन मींस 100% एग्जम्प्ट, ऑल दोज इनकम विच आर एग्जम्प्ट आर स्पेसिफाइड इन सेक्शन 10. डिडक्शन मींस अ पार्शियल एग्जम्प्शन टू वेज, ईदर फ्रॉम द स्पेसिफिक हेड और from gross total income. Then we had discussed the another thing called as, हमने और कुछ discuss किया था इसी से related, yes, gross total income and total income. Gross total income defined in ATB, which says that income of all five head after clubbing and set off but before deduction will be called as a gross total income. Gross total income minus deduction will be called as total income. Yes or no? How many sources of income? Limited. How many heads of income? 5. Why these 5 heads only? Section 14 specifies so. Okay. Gone to section 1. Section 1 act will be called as Income Tax Act 1961. It will be applicable to whole of India except Jammu and Kashmir. Whole of India. And it will came into force on 1st April 1962. Then we have gone to section 4. Income tax is payable for any assessment year at the rate specified by Annual Finance Act in respect of total income of any person in previous year, right? ये एक-एक word को तोड़ना हम लोगों ने. The first we have gone through the person's definition which has been enumerated in section 231, individual, HUF, firm, company, AOP, BOI, local authority, AJP. Yes or no? Then the another definition we have come across is assessees, which is enumerated in section 2 subsection 7. Yes or no? Assessee means any person who is liable to pay tax or any other sum given in the act on whom any proceeding is going on in respect of his income or others income or in case of loss, deemed to be an assessee and assessee default. Clear hai? Okay, then hum logo ne padha tha iske baad previous year and assessment year. What is previous year? Previous year is defined in section 3, right? Any year preceding the assessment year will be called as a previous year. What is the assessment year? Every year starting from 1st April will be called as an assessment year. So general rule arises is income of previous year is taxable in assessment year. Then hum logo ne discuss kiya tha, Prabhu, that generally income of previous year is taxable in assessment year. Previous year can be of single day also. Previous year in case of business commencement start from the day when business is commenced. Yes or no? Iske baad hum logon ne dekha tha, sir, kuch exception. Yaad karo kya ho raha tha? Ganpati dance. Yaad hai? Ganpati dance. Itte mein kaun aati hai? Ship. Ship se kaun utri? Sundar Kanya. Sundar Kanya ne bola, main tumhe kya banaungi? Rockstar banaungi. मैं दो काम करके आता हूं, अपना सारा सामान बेच के आता हूं, अपनी दुकान बंद करके आता हूं. इतने में क्या हुआ? वो बोली तुम मुझे छोड़ के कभी नहीं जाओगे और इंडिया जैसी प्लेस पर दोबारा कभी नहीं आओगे. सो एओपी बीओआई फॉर्म फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन नॉन रेसिडेंट शिपिंग बिजनेस, राइट? तीसरा क्लोजर ऑफ बिजनेस
transfer of property to avoid tax and person leaving India permanently. In all these cases, assessment year is equal to previous year. In all these cases, assessment year is equal to previous year and liable to pay tax in the year of income is earned. Then we have gone through, rates of taxes at the end. There are two kind of rates, normal rates as well as special rate. Yes or no? Normal rates are given in Finance Act, Schedule 1, Schedule 2. Yes or no? Whereas, the special rate are given in Income Tax Act. So, we have started with the rate. Hum logo ne ek chart banaya and the chart specifies on the left hand side, individual below 60, non-resident irrespective of age, HUF, AOP, BOI, AJP up to 2,50,000 nil, 2,50,000 to 5,00,000 5%, shortcut kuch bhi nahi hai, 5,00,000 tak ke 12,500, bahut hi simple hai, right? 5,00,000 to 10,00,000 20%, 1,12,500 and about 10,00,000 30%. Then we have gone through three of the notes. The first note says rebate under section 87A, assessee should be individual, he should be resident, total income does not exceed 5,00,000. If all these conditions are satisfied, rebate is lower of tax or 12,500. Yes or no? Rebate is available only to resident. So, whenever you are calculating the tax for non-resident, do not give the rebate. At the same time, it is not just about rebate. Cess is also applicable, which is renamed as HEC. Yes or no? Which is renamed as HEC at the rate of 4% after surcharge or rebate. The third note we have gone through is round off of income, isn't it? Round off of income, income and tax, total income and tax are rounded off in multiple of rupees 10. It was very simple. Look at the last figure. If it is up to 4, lower side round off, 5 and above, higher side round off. Yes or no? So this was all about yesterday. We have discussed. Ab hum log badh rahe hain aage, right? चलिए एक बार चार्ट पे फिर से विजिट कीजिए. अप टू 2,50,000, 2,50,000 टू 5,00,000 5%, 5,00,000 अबाव 20% अप टू रुपीस 10,00,000. यस और नो? सो इस मैटर में हम लोग बढ़ रहे हैं आगे. हम लोगों ने तीन नोट कंप्लीट कर लिए और अब हम लोग जा रहे हैं चौथी नोट को कंप्लीट करने के लिए. सर नोट नंबर 4 सरचार्ज याद होगा तो आर्टिकल 271 हमें ये पावर देता है कि हम लोग क्या अप्लाई कर सकें सरचार्ज अप्लाई कर सकें. यस और नो? आर्टिकल 271 हम लोगों को पावर देता है कि हम लोग सरचार्ज अप्लाई कर सकें. लेट मी टेल यू देयर हैज बीन एन अमेंडमेंट इन फाइनेंस एक्ट 2019 and income tax ordinance, taxation ordinance, ...2019 has also brought up a change. Let me tell you the whole change. Now what is surcharge? Surcharge is a mandatory levy kept by Union. आर्टिकल 271, isn't it? अब जो मैं बताने जा रहा हूं बहुत बड़ा अमेंडमेंट है और बहुत सुपर अमेंडमेंट है. ये बहुत बड़ा भी है और बहुत सुपर भी है. दोनों बातें हैं इसके अंदर में. ध्यान से सुनिएगा. फाइनेंस एक्ट 2019 ने भी अमेंडमेंट लाया. इनकम टैक्सेशन ऑर्डिनेंस 2019 ने भी अमेंडमेंट लेके आया इसके अंदर में. मतलब देयर वाज एन अमेंडमेंट ऑन द 1st Feb, देयर वाज एन अमेंडमेंट ऑन द 5th जुलाई 2019, देयर इज एन अमेंडमेंट ऑन 20th सितंबर 2019. Recent one, yes or no? Now, what were the surcharge earlier? Let me tell you the history. Surcharge was for individual HUF, AOP, BOI, AJP. Here we are discussing only the surcharge related to individual HUF, AOP, BOI, AJP. We are not discussing the surcharge. We are not discussing the surcharge for a firm, local authority, cooperative society and company. Here we are discussing only for individual HUF, AOP, BOI, AJP.
Now, the surcharge rate as per Finance Act 2019 as under. If income is up to 50 lakhs, it was nil. Above 50 lakh to 1 crore, 10%. Above 1 crore but up to 2 crore, it was 15%. Now what has Finance Act 19 brings in front of you? Earlier, if the income exceed 1 crore, there was a flat surcharge of 15%. Be it 5 crore, be it 2 crore, be it 20 crore, doesn't matter. The surcharge rate was 15%. This was very simple. Now, the new rate has been introduced. 2 crore to 5 crore slab, 25% surcharge has been provided. Whereas, if the income exceed above 5 crore, the surcharge rate was 37%. It's a whooping surcharge technically, because say if a person fall under the category of 30%, 30% is the tax rate plus 37% surcharge plus 4% cess. Substantially, round about 44.85% is worth taxes out of that 100 rupees he has earned. It was a whooping surcharge. It was not a surcharge. And law has given this as the name of enhanced surcharge. These are enhanced surcharge. So, till Finance Act 2018, there was only two surcharge rate, 10%, 15%, irrespective of income. If they exceed 1 crore rupees, if the income exceed 1 crore rupees, surcharge rate was straight 15%, irrespective of the maximum amount of income. However, with the Finance Act 2019, the finance minister has increased the surcharge to the next level. If the income is between 1 crore to 2 crore, 15%, 2 crore to 5 crore, 25%, and above 5 crore, 37%. However, there was no distinction as to which income is liable to surcharge. If the income exceed 2 crore, every income, be it under the head of salary, HP, PGBP, capital gain or other sources, surcharge is applicable. Now there comes a big day, 20th September 2019, when the market was actually going on with the slowdowns. Automobile industry was already 30% down, stock market was, you know, down to a next level, and the market really demanded some economic and financial measures. At this point of time, finance manager, in consultation with the various stakeholders, took a decision to reduce the corporate tax rate as well as reduce the surcharge rate on few category of income. Understand, this was a very, very differential change which has brought, and to my knowledge, from the past 10 years, this has been made for the first time. They have reduced the corporate tax rates with an introduction of two new sections, and at the same time, they have reduced the liability of enhanced surcharge for a specific class of income, and that specific class of income is capital gain. Kyun laya gaya? दो चीजों को रेक्टिफाई करने के लिए. पहला, स्टॉक मार्केट में करेक्शंस लाने के लिए, इसीलिए सिर्फ कैपिटल गेन पे किया गया, बाकी हेड पे नहीं. दूसरी बात, उन्होंने जो रोका वो रोका एनहांस सरचार्ज को. दे हैव नॉट एबॉलिश सरचार्ज, उन्होंने सिर्फ एनहांस सरचार्ज को रिस्ट्रिक्ट कर दिया कैपिटल गेन पर्पज के लिए. यानी कैपिटल गेन पर्पज के लिए सरचार्ज का रेट अब भी होगा 15%, एनहांस सरचार्ज रेट इज नॉट एप्लीकेबल. That simply means whenever you will make the tax calculation, you will have to check which income and to what extent it is in order to levy the surcharge. Iske upar hum problem solve karenge. Lekin hume sabse pehle samajhna hoga ki surcharge rakha kya hai. Chalo pehle yahan tak ke wapas bolo additional point samajhne ke liye. Finance 2019 ne kya amend? 2018 do hi surcharge the. 10, 15. 2019 two surcharge has been introduced. 25%, 37%. Then
taxation ordinance 2019 has changed this surcharge, enhanced surcharge, for only one head of income, and that is capital gain. Why only one head of income? Because there was a slowdown in the economy. There were requirements for the market correction. When I say market, it means stock market. Stock market correction, and hence only and only capital gain head surcharge, enhanced surcharge, was made restrictive. आइए जरा समझते हैं नया क्या लाया. मैं आपको सबसे पहले तो आपके नोट्स बता देता हूं, और ये नोट्स पूरे के पूरे 20 सितंबर के भी टैक्सेशन ऑर्डिनेंस के साथ साथ अमेंडेड है. सो आप लकी भी रहेंगे इस मामले में, क्योंकि जिन जिन लोगों का मेकअप क्लास हो चुका है, या यू नो जो जो बोल रहे हैं कि हाँ हमारा मेकअप क्लास चल रहा है, उनके नोट्स में अब तक ये अपडेटेड नहीं है. मैंने जानबूझ के मेरे बैच को इस तरह से रखा कि अक्टूबर तक का सारा कुछ कवर हो जाए, और आपको एटलीस्ट वापस से अमेंडमेंट क्लासेस विद रिस्पेक्ट टू यू नो दिस पर्टिकुलर सेक्शन आर नॉट एप्लीकेबल. आइए मैं आपको समझाऊं. सबसे पहले हम लोगों ने एक्सटेंट ऑफ इनकम टैक्स डिस्कस किया. आप नोट्स देख लीजिए, मैंने इसको कुछ स्पेशल थीम में रखा है. थीम ऐसी है कि ये मॉड्यूल वन से रिलेटेड है, और मॉड्यूल वन के अंदर में मैं पूरा असेसमेंट डिक्लेयर करता हूं. असेसमेंट मीन्स आपका जितना काला धन छुपा होगा वो. देन दिस चैप्टर हैज गॉट सीरीज ऑफ जजमेंट्स, दैट्स वाई जज और एडवोकेट बोल के मैं खुद ही खड़ा हो गया हूं. सबसे पहले तो एक्सटेंट ऑफ लॉ हम लोग ये भी देख लेते हैं, द इनकम टैक्स बेसिक्स एंड ऑल. मैं इस पे वापस आता हूं, पहले मेरा ऑब्जेक्टिव सरचार्ज वाला है, फिर कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी के सारे पॉइंट हम लोगों ने डिस्कस किए. यानी एज इट इज जितना मैं यहां डिस्कस कर रहा हूं वो आपके नोट्स में 100% है, विच इज एट द सेम टाइम कंपेयर टू मॉड्यूल एवरीथिंग इज कवर्ड, राइट. देन स्कोप ऑफ इनकम टैक्स, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इनकम टैक्स रूल्स, सर्कुलर, जुडिशियल जजमेंट्स. Then annual amendment, what has its effect? Section 1, Section 4. The notes will be at the same time in that sequence, only in the sequence in which I am teaching. मतलब ऐसा कभी नहीं होगा कि मैं कुछ और दे रहा हूं और इधर कुछ और sequence में पढ़ रहे हैं आप. नहीं, खुद मैंने बैठ करके ये ensure किया है कि मैं उसी sequence में आपके notes लेके चलूं जिस sequence के अंदर मैं पढ़ा रहा हूं. मतलब अगर किसी बच्चे का कहीं कुछ miss भी हो जाता है तो he can check कि क्या हुआ होगा. एट द सेम टाइम हमने पर्सन डिस्कस किया, असेसी डिस्कस किया, असेसमेंट ईयर प्रीवियस ईयर डिस्कस किया, उसके एक्सेप्शंस डिस्कस किए, ग्रॉस टोटल इनकम डिस्कस हुआ, एग्जम्पशन डिडक्शन डिस्कस हुआ, रिलीफ वर्ड बाकी क्योंकि अब तक आया नहीं है, आप समझ भी सकते हैं, इंडिया डिस्कस हुआ, 224 डिस्कस हुआ, टोटल इनकम डिस्कस हुआ, रेट ऑफ इनकम टैक्स नॉर्मल रेट, और इसी के साथ साथ क्या बेटा नोट्स. हमारे नॉर्मल रेट्स चल रहे हैं, याद होगा तो नॉर्मल रेट्स किसके लिए डिस्कस कर रहे हैं हम, इंडिविजुअल, एचयूएफ, एओपी, बीओआई, एजेपी, नॉन रेसिडेंट इरिस्पेक्टिव ऑफ एज. चेक कर सकते हैं अप टू 2,50,000 निल, 2,50,000 टू 5 लाख 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, अबाउट 10 लाख 30%. यहां से जब हम लोग नीचे उतरते हैं तो हमें पहला ही नोट मिलता है रिबेट. क्या हमने देखा देखा सा लग रहा है ये, आप चेक कर सकते हैं, अमेंडमेंट भी है. मैं पहले आपको नोट्स का कलर थीम बता दूं. नोट्स को हमने चार कलर में रखा हुआ है, ध्यान से समझना. ये पूरे नोट्स सिर्फ फोर कलर में ही है. ब्लैक टोटली डिनोट्स द जनरल प्रोविजन ऑफ लॉ, रेड टोटली डिनोट्स द अमेंडमेंट, ग्रीन डिनोट्स द इंपॉर्टेंट पॉइंट, एंड पिंक डिनोट द केस लॉ. दीज आर द फोर केस फोर कलर विच आई हैव यूज्ड. मैं फिर से एक बार बता दूं, ब्लैक आर द जनरल प्रोविजन जो आपको देखनी चाहिए, राइट, पर उसको याद रखना जरूरी नहीं. ग्रीन इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको करना है. तो अगर किसी चीज का हेडिंग ग्रीन मिल जाए या उसका टेक्सचर ग्रीन मिल जाए तो समझ लीजिए वो इंपॉर्टेंट है. इट्स अ ग्रीन सिग्नल टुवर्ड्स योर एग्जामिनेशन, राइट. तीसरी चीज है पिंक जो आपको केस लॉ में होगा, और चौथी चीज है रेड जो अलार्मिंग सिग्नल है कि आपको देखना ही है ये. So, देख सकते हैं आप, अगर अमेंडमेंट है तो फाइनेंस एक्ट 2019 इसके आगे लिखा होगा और बताया होगा अमेंडमेंट क्या है. दूसरा नोट आपके पास भी सेस लिखा है, चेक कर लीजिए, बिल्कुल उसी सीक्वेंस में जिस सीक्वेंस में नोट है. तीसरी चीज है राउंड ऑफ, तीसरी चीज क्या दी है, राउंड ऑफ. चौथी चीज यहां पे स्पेशल रेट दिए हैं,
पर मैंने आपके साथ सबसे पहले डिस्कस किया सरचार्ज. फाइनेंस एक्ट 2019 हैज चेंज द सरचार्ज एंड न्यू सरचार्ज रेट वेर प्रोवाइडेड. हाउएवर ऑन 20 सितंबर 2019 द फाइनेंस मिनिस्टर हैज ब्रॉट द टैक्सेशन लॉ अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2019 विच हैज फर्दर चेंज द सरचार्ज रेट फॉर इंडिविजुअल एचयूएफ एओपी बीओआई एजेपी. एंड बहुत स्टडी के बाद एक फाइनल चार्ट मैंने आपके सामने रख दिया जिसमें सब कुछ लिखा है इन अ वेरी शॉर्ट कॉम्पैक्ट फॉर्म कि नया क्या है. और पता है सीए फाइनल में आयरनी क्या है, शॉर्टकट भी पूरे एक पेज का बनता है. ये सीए फाइनल की बहुत बड़ी आयरनी है. आई रिक्वेस्ट यू ऑल जानबूझ के ये टेबल पहले पूरा कॉपी कर लें और हम एक साथ इसको अंडरस्टैंड करेंगे. ये इनकम टैक्स अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2019 से है. क्या इसकी एप्लीकेबिलिटी है? यस. आर्टिकल 123 जब तक के पार्लियामेंट का नया सेशन नहीं बैठ जाता और ये अप्रूव नहीं हो जाता तब तक के ये क्या माना जा रहा है? एप्लीकेबल. जब तक सेशन बैठ जाएगा तब तक के ये ईयर भी खत्म हो जाएगा. सो प्लीज राइट डाउन ये एज इट इज, जानबूझ के लिखिए. फर्स्ट बॉक्स सीरियल नंबर 1, सेकेंड बॉक्स इनकम, थर्ड सरचार्ज ऑन इनकम अंडर सेक्शन 111 ए एंड 112 ए, अदर इनकम. सिर्फ एक एक लिखिएगा और मैं एक एक को एक्सप्लेन करूंगा. डन. आई थिंक फर्स्ट पॉइंट हो चुका होगा. अमेंडमेंट हैज बीन ब्रॉट ओनली एंड ओनली फॉर द हेड ऑफ कैपिटल गेन. जब ऑर्डिनेंस में आया पहले कैपिटल गेन के दो सेक्शन को रेफर करते हैं, सेक्शन 111 ए एंड 112 ए. 111 ए शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन अराइज होता है ऑन सिक्योरिटीज, थोड़ा बहुत याद होगा तो. 112 ए माइंड भी आपने इंटर आईपीसीसी में नहीं पढ़ा होगा, ये पिछले ही साल लाया गया एक नया सेक्शन है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन ऑन सेल ऑफ लिस्टेड शेयर्स यूनिट्स एंड इक्विटी ओरिएंटेड फंड के ऊपर. यानी अगेन ये जो अमेंडमेंट आए हैं ये सिर्फ शेयर रिलेटेड आए हैं, एज आई सेड स्टॉक मार्केट में करेक्शन के लिए, बिकॉज स्टॉक मार्केट 12,000 की रेंज से ऑलमोस्ट 10,500 की रेंज पे आ चुका था. और मैं एक रेगुलर ट्रेडर हूं तो मैं इसको बहुत अच्छे से समझ सकता हूं कि बहुत ज्यादा जरूरत थी, क्योंकि मार्केट भी अगर स्लो डाउन होता और स्टॉक मार्केट भी स्लो डाउन हो जाता तो लोगों का भरोसा उड़ जाता है इन्वेस्टमेंट से. ये सुनो, मुझे अब तक सही में समझ नहीं आ रहा लोग स्लो डाउन कह क्यों रहे हैं. आईआरसीटीसी का आईपीओ चल रहा है, राइट? 65,000 करोड़ रुपए की जरूरत, 650 करोड़ रुपीज की जरूरत थी, 72,000 करोड़ जमा हो गए 112 टाइम सब्सक्राइब होके. फिर कैसे मार्केट्स में स्लोडाउन है मेरे को ये नहीं समझ रहा. यू आर सेइंग स्लोडाउन होता तो इतना पैसे ही कलेक्ट नहीं होता. 650 करोड़ का रिक्वायरमेंट, 72,000 करोड़ रुपीस कलेक्ट हो गए एंड देर इज अ स्लोडाउन. खैर अंडरस्टैंड. अब यहां पे 111 ए और 112 ए लिखा हुआ है. इफ द इनकम Including 111A and 112A does not exceed 50 lakhs. Finance Act 2019, income अगर 50 lakh के ऊपर नहीं जा रही, is there any surcharge? No. Check.
If the income including this income does not exceed 50 lakhs, no surcharge in case of section 111A, 112A. At the same time, no surcharge in case of other income. Aaiye next likhiye. So if income does not exceed 50 lakh, no surcharge is applicable. Write down next. Then, second, if the total income exceed 50 lakh but up to 1 crore, Finance Act 2019 given a surcharge rate of 10%. Same is applicable in both the cases. If the income including 111A and 12A is up to 1 crore rupees, surcharge rate is 10%. Yahan koi change aaya? Nahi. As I said, the change is only in enhanced surcharge. The change is only in enhanced surcharge. What were enhanced surcharge? 25%, 37%. Change sirf wahan aaya hai, wo bhi capital gain aspect mein. To jab tak income 1 crore rupay tak ki hai, including this income, 111A, 112A, there is no amendment. Third, total income including 111A, 112A, exceed 1 crore but do not exceed 2 crore. Tell me, is it an enhanced surcharge? Yes or no? No. Will there be any change? No. Agar income aapki 1 crore se 2 crore tak ki hai, सरचार्ज रेट क्या था? 15% सेम रखा गया है. मतलब 2 करोड़ के ऊपर नया सरचार्ज लगने वाला था, 2 करोड़ तक के कोई चेंज नहीं. चाहे आप 111A से कमा रहे हो, 112A से कमा रहे हो या अदर इनकम कमा रहे हो, डज नॉट हैव एनी चेंज. इसके बाद से चेंज शुरू होता है. नया क्या कहा गया है? नया ये कहा गया है कि अगर आपकी इनकम 111A और 112A से आ रही है, surcharge rate on these income will not have enhanced surcharge. Let's give you an example. मान लीजिए long term capital gain है. Long term capital gain आ रहा है 112A का 5 crore rupees. अगर Finance Act 2019 देखते तो surcharge rate होता 37%. Yes or no? With the Amendment Ordinance 2019, now the surcharge rate will only be restricted to 15% and not 37%. As far as capital gain income is concerned, let's say my business income is 7 crore. Let's say my business income is 7 crore. Now you tell me, what is the surcharge rate on the income of 7 crore? Will it be 15% or will have to be 37%? 37%. This is where you got the amendment. The change is only with respect to section 111A, 112A. The change is only with respect to 111A, 112A. There is no change in section 112. Section 112, normal long-term capital gain 20%. Not on shares. The change is only in 111A, short term capital gain on shares, 112A, long term capital gain on shares. Amendment sirf stock market corrections ke liye hai. Samajh mein aaya kya? Amendment sirf stock market corrections ke liye. To teesre point pe aata hu main. Teesra point, I hope apne aap tak likh liya hoga. Total income including 111A, 112A. 1 crore but do not exceed 2 crore. 15%, 15%. Chauthe se chalu ho raha hai. Total income, word dekhi kya likha hai? Excluding. Ab main including ki baat nahi kar raha hu. Excluding 112A, exceed 2 crore,
बट डू नॉट एक्सीड 5 करोड़। एक मिनट, आप ही मुझे बताइए, मैं नहीं बता रहा हूं, जो इनकम 111 ए और 112 ए की होगी, इन पे अब सरचार्ज रेट क्या होगा? 15%। पर जो अदर इनकम होगी, बिजनेस सैलरी एचपी, इन पे क्या होगा? 25%। चार्ट देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। फोर्थ कॉलम, टोटल इनकम एक्सक्लूडिंग 111 ए 112 ए। 111 ए 112 ए, आज भी इनपे सरचार्ज रेट कितना मिलेगा? 15%, इवन दो योर इनकम एक्सीड 2 करोड़, बट अदर इनकम के ऊपर कितना मिलेगा? 25%। मतलब जब हम सरचार्ज कैलकुलेट करते रहेंगे, वी नीड अ क्लियर बाइफर्केशन, अदर इनकम कितनी है 111 ए और 112 ए की कितनी है, और हमें अकॉर्डिंगली उस पर सरचार्ज लगाना पड़ेगा। डोंट वरी, इन हर सिचुएशंस के ऊपर हम प्रॉब्लम लेने वाले हैं, राइट? अब आते हैं फिफ्थ पार्ट पे। फिफ्थ पार्ट था इनकम एक्सक्लूडिंग 111 ए एंड 112 ए एक्सीड्स 5 करोड़, then you tell me, if the income exceed 5 crore, what was the surcharge rate? 37%. Now, on 111 and 112 A, it will be 15%. On other income, it will be 37%. ये देख लीजिए आ गया। I hope आपको समझा amendment क्या है। Amendment सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एक ही head के लिए आया, capital gain। मैं मेरे टीचिंग करियर के करीब 10 साल में पहली बार देख रहा हूं कि किसी एक ही हेड के लिए सरचार्ज डिफरेंट रखा गया है, एंड इट इज एक्चुअली वियर्ड, क्योंकि ये आपका सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन बढ़ा रहा है और कुछ नहीं। जहां आप सीधा सीधा सरचार्ज कर देते थे, काम खत्म करते थे, अब आपको सरचार्ज के भी दो पार्ट बनाने पड़ेंगे। अगर इनकम दो सेपरेट है तो सरचार्ज के भी आपको दो पार्ट बनाने पड़ेंगे। एंड दिस अमेंडमेंट इज ब्रॉट ओनली फॉर इंडिविजुअल HUF, AOP, BOI, AJP. इफ द फर्म इज डूइंग द इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी, दीज आर नॉट एप्लीकेबल, बिकॉज फर्म का सरचार्ज रेट 12% है और वो वैसा ही रखा गया है। द बेनिफिट इज ओनली गिवन टू इंडिविजुअल एज ए इन्वेस्टर, HUF एज ए इन्वेस्टर, AOP, BOI एज ए इन्वेस्टर, लोग यू नो AJP एज ए इन्वेस्टर। कंपनी के सरचार्ज रेट 7% एंड 12%, 2% एंड 5% इन केस ऑफ फॉरेन कंपनी, उन्हें कहीं कुछ हटाया नहीं गया है। ओनली टू द इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स ये बेनिफिट दिया गया है, ताकि इंडिविजुअल इन्वेस्टमेंट्स बढ़े और स्टॉक मार्केट में रेगुलेशंस चलते रहे, एक स्टेबिलिटी चलती रहे। द लास्ट पार्ट सिक्स्थ, सिक्स्थ अभी सिर्फ आप लिख के रखिए, इसका एक समय आएगा, मैं आपको तब समझाऊंगा, अदरवाइज आप फोर्थ और सिक्स्थ में कंफ्यूज हो सकते हैं, तो इसके लिए थोड़ा सा पेशेंस रखना। ऐसा अज्यूम कर लेना कि अभी हमने पांच ही सिचुएशन पढ़ी है। ये पांच सिचुएशन क्या है, क्योंकि ये चीज मुझे समझाने के लिए आपको कैपिटल गेन का थोड़ा बहुत पार्ट समझाना पड़ेगा। तो ये सिर्फ लिख के रख देना, समझेंगे हम इसको, डोंट वरी, मैं आपको यहां पे वापस लेके आऊंगा। चलिए मैं आपसे पूछता हूं, फाइनेंस पूरा हिस्ट्री में वापस जाओ, थोड़ा सा टाइम लगेगा पर मजा आएगा। 2000 तक दो ही सरचार्ज रेट हुआ करते थे, 10% 15% 10% एंड 15%। 2019 टू एनहांस सरचार्ज हैज बीन ब्रॉट इन, 25% 37%, एवरीथिंग वॉज गोइंग वेल फ्रॉम 1st अप्रैल टू 19 सितंबर। 20th सितंबर फाइनेंस मिनिस्टर केम अप विद अ टैक्सेशन ऑर्डिनेंस 2019 विच चेंज द सरचार्ज
This change is only for individual HUF, AOP, POI, AJP. No other assessee. Change is only in one head. That to two section. 111A, 112A. What is the amendment? Enhanced not applicable. Surcharge is not applicable. Normal surcharge is applicable. So let's say, if the income is not exceeding 50 lakh, no surcharge rate either in section 111A, 12A or other income. 50 lakh to 1 crore, 10% in both the cases. 1 crore to 2 crore, 15% in both the cases. 2 crore to 5 crore, first column 15%, second column 25%. If the income exceeds 5 crore, first column 15%, second column 37%. अब तक हमने ये पांच डिस्कस किए, सिक्स्थ वाला डिस्कस नहीं किया मैंने अब तक. समझ में आई बात? हालांकि इसके प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको पहले अदर इनकम भी और अच्छे से समझनी होगी, स्पेशल इनकम. तो इसके प्रॉब्लम जो है ये हम लोग आज, अगर बाकी इनकम खत्म हो गई तो, या फिर हम लोग कल देखेंगे. लेकिन आपको बाकी का पहले स्ट्रक्चर समझना पड़ेगा स्पेशल इनकम का, और उसके स्पेशल एडजस्टमेंट्स भी समझने पड़ेंगे. राइट? तो सरचार्ज सभी लोगों ने लिख दिया, आप लोगों ने ओल्ड रेट्स देख लिए, न्यू चार्ट देख लिया, चार नोट हो गई. राइट? चलिए एग्जाम्पल नंबर फोर लिखिए, पीछे जाइए रजिस्टर पे, एग्जाम्पल नंबर फोर लिखिए. पहले मैं आपको सिर्फ सरचार्ज निकालना सिखा रहा हूं, जो स्पेशल अमेंडमेंट के साथ सरचार्ज है वो हम निकालना सीखेंगे आज, पॉसिबल हो तो आज, नहीं तो कल. टोटल इनकम 82 लैक्स, टोटल इनकम 82 लैक्स. अब देखिए यहां आप अगेन शॉर्टकट यूज कर सकते हैं. कैसे शॉर्टकट यूज कर सकेंगे? अप टू 5 लाख 12,500, अप टू 10 लाख कितना था? 1,12,500. यानी क्या 82 लाख में से 10 लाख तक की इनकम आपको पता ही है? सो अप टू 10 लाख, इनर कॉलम इसको टैक्स बोल दीजिएगा, 1,12,500. वट एवर इज बैलेंस दैट इज 72 लाख, इस पे टैक्स रेट कितने परसेंट से आएगा बेटा? 30%. इन एग्जाम यू कैन डेफिनेटली यूज शॉर्टकट, बिकॉज इन एग्जाम यू नीड टू शो द टैक्स अमाउंट. तो आप इसीलिए हम इसको इनर कॉलम रख रहे हैं, इसको आउटर कॉलम रख रहे हैं. देयरफॉर टोटल टैक्स 22,72,500. वेदर इनकम एक्सीड 50 लैक्स? यस. व्हाट इज एप्लीकेबल? सरचार्ज एट द रेट ऑफ 10%. 10% निकालना है, सीधा एक जीरो माइनस कर दो पीछे से. टैक्स कम्स टू 24,99,750. अब भी कुछ बाकी होगा तेरे मेरे बीच में? यस. एच ई सी एट द रेट ऑफ 4%. फाइनल टैक्स लाइबिलिटी कम्स टू 25,99,740. नाउ अंडरस्टैंड माई फ्रेंड्स, इफ द क्लासिफिकेशन ऑफ टोटल इनकम इज नॉट गिवन, इट इज वेरी सिंपल टू यू टू कैलकुलेट द सरचार्ज. इफ द क्लासिफिकेशन 111A, 112A इज नॉट गिवन, यू विल कैलकुलेट इन अ नॉर्मल मैनर इन विच यू आर कैलकुलेट. अब जैसे यहां पे टोटल इनकम का मैंने क्लासिफिकेशन नहीं दिया, तो आप जिस तरीके से नॉर्मल निकाल रहे हैं आप उसी तरीके से निकालेंगे. जब तक क्लासिफिकेशन ना मिले आपको टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, कुछ भी चेंज नहीं होने वाला. चलिए खुद से सॉल्व कीजिए. टोटल इनकम
1 crore 90 lakhs. Particulars and tax लिखना मत भूलना. फॉर्मेट बनाओ. गलती होगी, सॉल्व करो, कुछ नहीं होता. पेज वेस्ट होना ज्यादा बेटर है अटेम्प्ट वेस्ट होने से. Should I? Up to 10 lakhs. 1,12,500. Balance 1 crore 80 lakhs. Is pe tax rate 30% ka. ₹54 lakhs. Total tax ₹55,12,500. Add surcharge at the rate of 15%. 826,875. HEC at the rate of 4%. Is it 65, 92, 950? Round off karne ki zarurat nahi. So if bifurcation is not given, your life is pretty clear. चलो एक और सॉल्व करो. टोटल इनकम 4 करोड़. मैं आपको बोल रहा था कर लूंगा, आज ही ले लिया. बाइफर्केशन वाले बाद में लूंगा मैं, पहले आपको उसके लिए स्पेशल रेट समझने होंगे. Now the surcharge rate would be 25%.
add HEC at the rate of 4%. ₹1,53,56,250 is the final tax. Coming or not? So, likewise, if there is no bifurcation, tax is very clear. Yes or no? हालांकि bifurcation के साथ surcharge समझने के लिए आपको और आगे बढ़ना पड़ेगा. पहले थोड़ा tax में, पहले special tax rate समझने पड़ेंगे, special adjustment समझनी पड़ेगी. Then you will be able to calculate the category वाला surcharge. आता कैसे वाटते करीब करीब एक डेढ़ साल हो गया होगा पेपर पे टैक्स कैलकुलेट करे हुए. अदरवाइज हाथ से निकालने की आदत चली जाती है और जब आप हाथ से निकालते हो तो आपको पता चलता है एक्चुअल टाइम कंज्यूमिंग क्या. पेपर में आपके पास टाइम रिस्ट्रिक्टेड है 180 मिनट्स. पेपर में आपके पास टाइम रिस्ट्रिक्टेड है 3 आवर 180 मिनट्स. इस 180 मिनट्स के अंदर में अपने को पूरा गेम खेलना है. चलो मालिक, आई थिंक फोर्थ थी नोट थोड़ी सी बड़ी हो गई है बट ठीक है. अगर आपके ये नोट नहीं भी आए डोंट वरी, ऊपर का मार्जिन खाली है वहां भी लिख सकते हो, नहीं तो आगे भी लिख सकते हो कहीं पे. अब आते हैं फिफ्थ नोट पे, चार्ट पे वापस जाइए. अप टू 250,000 to 5 lakh 5%, shortcut 12,000. 5 lakh to 10 lakh 20%, shortcut 1,12,500 and above 10 lakh straight away 30%. हमने अब तक चार नोट लिखी, रिबेट, सेस, राउंड ऑफ एंड सरचार्ज. अब हम आ रहे हैं स्पेशल रेट्स पे. स्पेशल रेट इनामरेटेड इन टैक्स एक्ट 1961. स्पेशल रेट्स, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अंडर 112 20%, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अंडर सेक्शन 112 20%, दिस इज गिवन जस्ट बिलो द स्पेशल रेट, जस्ट बिलो द स्पेशल सरचार्ज रेट. ये देखिए पूरा का पूरा आपको टेबल दिया है, हम भी उसी फॉर्म में जा रहे हैं. सबसे पहले लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अंडर सेक्शन 112A. कुछ बातें यहां क्लियर कर दूं. पहला, ये काय के ऊपर आता है, ये आता है नॉर्मल लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के ऊपर, राइट? नॉर्मल लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के ऊपर. क्या ये शेयर्स पे भी आता है? यस, ये शेयर्स पे भी आता है इफ द कंडीशन ऑफ 112A इज नॉट सेटिस्फाइड. देन शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन अंडर सेक्शन 111A 15%. शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आर ऑफ टू टाइप्स, वन नॉर्मल शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, सेकेंड कवर्ड अंडर 111A. 111A जो आता है ये शेयर्स एंड सिक्योरिटीज के ऊपर आता है. किसके ऊपर आता है? शेयर्स एंड सिक्योरिटीज के ऊपर आता है. जब तक आपको 111A नहीं दिया हो, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के ऊपर नॉर्मल स्लैब रेट लगाएं. जब तक प्रॉब्लम में क्लियर कट 111A ना दिया हो, नॉर्मल शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन एप्लीकेबल एट नॉर्मल बेसिक एग्जम्पशन लिमिट. सो अनलेस 111A इज स्पेसिफाइड, अप्लाई बेसिक एग्जम्पशन लिमिट टू शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन. जब तक क्लियर कट ना लिखा हो प्रॉब्लम है कि 111A लगा देना,
तब तक आपने चुपचाप इसके ऊपर नॉर्मल स्लैब रेट लगाने का, 2,50,000 वाला, 5 लाख वाला। सर सच्ची सच्ची नहीं, मुच्ची, नई कैटेगरी, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अंडर 112A, अगेन शेयर्स एंड यूनिट्स के ऊपर आता है, 10% बियॉन्ड ₹1 लाख। नाउ व्हाट इज दिस बियॉन्ड ₹1 लाख? अप टू 1 लाख रुपीज तक इसमें एग्जम्प्ट है। व्हाट आई मीन टू से इज, लेट्स से यू हैव अ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अंडर सेक्शन 112A which is arise on listed shares and units. The gain is 2 lakh rupees. How much is the amount taxable? 1 lakh. How much is the amount taxable? 1 lakh. If you receive the gain of 2 lakh, only 1 lakh will be chargeable to tax. Hence, beyond 1 lakh. This is a provision. मैं आपको बताऊंगा जब हम capital gain में होंगे. अभी हमें सिर्फ tax समझना है. क्योंकि तब कैपिटल गेन पहुंचने तक हमें बहुत बार टैक्स निकालना पड़ सकता है, राइट? सो फिर से एक बार देखिएगा, लेट से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अगर 112A के अंदर 3 लाख रुपए आया, इसमें से पहले आप क्या करेंगे, एग्जम्प्ट कितना, 1 लाख, बचे कितने, 2 लाख, इस पे कितना परसेंट लगाएंगे, 10% टैक्स आएगा, 20,000 एप्लीकेबल सरचार्ज एंड सेस, ये बदलेगा डिपेंडिंग अपॉन कितना इनकम है। डिविडेंड्स सेक्शन 115 BBDA बबड़ा 10% बियॉन्ड 10 लैक्स। अर्लियर माइंड भी जब तक आप किसी मिलेंगे डिविडेंड पूरा कम हुआ करता था 1034 में, अब ऐसा वो बदल गया, अब 10 लाख के ऊपर का जो भी डिविडेंड मिलेगा आपको ये टैक्सेबल है एट द रेट ऑफ 10% अंडर सेक्शन 115 BBDA। नेक्स्ट कार्बन क्रेडिट, कार्बन क्रेडिट 10%। यू नो ग्रीन गैसेस बहुत ज्यादा इंक्रीज हो रहे हैं जिसके कारण ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है। अब अगर कोई कंपनी, हर कंपनी को एक लिमिट दिया जाता है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की तरफ से कि आप इतने डेसिबल पोल्यूशन छोड़ सकते हैं। सपोज वन पर्टिकुलर कंपनी 10,000 की लिमिट दी गई थी, आपने 8,000 तक के उसे यूज किया, 2,000 डेसिबल बाकी है। एक अनादर कंपनी है जिसका प्रोडक्शन ज्यादा हो रहा है, दे कैन बाय इट फ्रॉम यू, जस्ट लाइक यू नो, जस्ट लाइक टीडीआर लोड किस तरीके से बाय किया जा सकता है। मान लीजिए आपको अगर आपकी बिल्डिंग हाई राइज करनी है, इस एरिया में 2 ही फ्लोर तक अलाउड है पर आपको 4 फ्लोर बनाने हैं, किसी से आप क्या कर लेते हो, TDR लोड, ट्रांसफरेबल डेवलपमेंट राइट बाय करते हो और खुद की बिल्डिंग बड़ी बना लेते हो। ठीक उसी तरीके से मान लीजिए कोई कंपनी जिसका प्रोडक्शन 12,000 रिक्वायरमेंट है पोल्यूशन डेसिबल का, और एक कंपनी है जिसको 10,000 तक अलाउड है बट वो यूज आठ ही कर रही है, एक एक्सेस करना चाहती है और एक अंडर यूटिलाइज्ड है, तो एक्सेस वाला विल बाय फ्रॉम अंडर यूटिलाइज्ड और उसे वो पेमेंट करता है इन कार्बन क्रेडिट्स के लिए। कार्बन क्रेडिट्स is used for emission of gases. इसके लिए अगर किसी कंपनी को पैसा मिला होगा 10% is the taxable rate. Then casual income, section 115 BB बड़ी बाजी, casual income 30%। याद दिलाता हूं कुछ, कैजुअल इनकम में क्या आता है, लॉटरी, हॉर्स रेसेस, क्रॉसवर्ड पजल, एनी काइंड ऑफ गैम्बलिंग, बेटिंग, किसी भी तरीके का इनकम, बड़ी बाजियां जो आप लगाते हैं, 115 BB बड़ी बाजियां। वैसे आप इसे भी याद रख सकते हैं 115 BBDA को, बड़े बड़े डिविडेंड वाले आदमी,
जिनको 10 लाख के ऊपर डिविडेंड मिल रहा है, पेंसिल होगा तो बाजू में लिख के रखिए क्या है। डीटी बहुत वास्ट है और ऐसे शॉर्टकट्स बड़े काम आते हैं, बड़े बड़े डिविडेंड वाले आदमी, बड़ी बाजी। कैजुअल इनकम 30%, हालांकि यू नो माइट बी उतना अपीलिंग नहीं। आप किसी के सामने बोलोगे ना वो बोलेगा फाइनल में है, थोड़ी तो मैच्योरिटी रख। बट एक बात मैं आपको बता दूं, मैच्योरिटी काम नहीं आती, इन आपके मार्क्स काम आते हैं। मैच्योरिटी कब काम आएगी, जब तुम एग्जाम क्लियर कर लो, तब तक के चुपचाप बच्चे बन के रहना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि अपन फाइनल में आ गए तो टू ऑन्स हैव ग्रोन ओवर हियर हेड। अब तक आपको समझ में आ गया वो बहुत ऐसी चीजें हैं जो आपको नहीं पता है, ठीक है। सो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन मालिक 112 कितना परसेंट, 20%। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन 111A 15%। अगर 111A लिखा नहीं है, यू विल अप्लाई नॉर्मल स्लैब रेट, फिर 112A 10% बियॉन्ड 1 लाख। डिविडेंड, बड़े बड़े डिविडेंड वाले आदमी, बियॉन्ड 10 लाख 10%, कार्बन क्रेडिट्स 10%, कैजुअल इनकम 30%। एक चीज अभी लिखा के दे रहा हूं लेकिन वो अभी काम की नहीं होगी, पर लिख के रखें, मैक्सिमम मार्जिनल रेट, क्योंकि जब आप सेल्फ स्टडी करोगे तब ये बहुत काम आएगा। थर्टी परसेंट प्लस 15% प्लस 4%, थर्टी 5.88%। ये लिख के रखें, ये अभी कैलकुलेट करते वक्त हमारे काम नहीं आएगा। जब हम लोग असेसमेंट ऑफ वेरियस एंटिटीज पढ़ेंगे तब ये आपको बहुत काम आएगा, लेकिन जब आप सेल्फ स्टडी करोगे तो एक ही रेट सारे यू नो स्पेशल रेट एक ही जगह मिल जाएंगे। एट द सेम टाइम एट्थ भी, अनएक्सप्लेन्ड इनकम ऑब्लिक एक्सपेंसेस, अनएक्सप्लेन्ड इनकम ऑब्लिक एक्सपेंसेस, सेक्शन 115BBE, याद रखने का तरीका, बड़े बड़े इवेडर्स, टैक्स इवेडर्स, जिनके पास बहुत सारी अनएक्सप्लेन्ड इनकम है या जिन्होंने बहुत सारे अनएक्सप्लेन्ड एक्सपेंडिचर। तो याद रखने का तरीका, बड़े बड़े टैक्स इवेडर्स, सिक्सटी परसेंट। इनमें से सेवेंथ और एट पॉइंट अभी आपके काम के नहीं है। सर तो आप लिखा क्यों रहे हैं, आपके पास शॉर्टकट होना चाहिए जब आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। डन सर, चलो बीबीडीए याद रखने का तरीका, बड़े बड़े डिविडेंड वाले आदमी, बीबी याद करने का, बड़ी बाजी जो आप कैजुअल इनकम की लगाते हो। आई थिंक हमारे चार एग्जांपल हुए हैं, पांच, चार, यहां पे लिखिए एग्जांपल नंबर पांच, आगे आइए, एग्जांपल नंबर पांच, लेट्स से पीजीबीपी 6 लाख, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। अच्छा, सिर्फ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन भी लिखा है, ऑलवेज अज्यूम 112 का है, 112 ए का नहीं है, अनलेस एंड अंटिल 112 इज 112 ए स्पेसिफिकली गिवन, ऑलवेज अज्यूम 112, 3 लाख, IFOS 3 लाख, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन अंडर 111A 2 लाख, कैजुअल इनकम 5 लाख, कैलकुलेट टैक्स। ट्राई करना चाहोगे?
चलो एक दोनों मिलके ट्राई करते हैं, दोनों मिलके सॉल्व करते हैं, बाद में आप सॉल्व कर लेना। अब इसके लिए फॉर्मेट क्या यूज करोगे, मैं आपको एक चीज क्लैरिफाई कर दूं, पूरे इनकम टैक्स ने कोई ऐसा फॉर्मेट नहीं दिया है कि आपको टैक्स कैलकुलेशन इसी फॉर्मेट में देना है। तो हर व्यक्ति इज फ्री कि फाइनल आंसर उसका सेम आना चाहिए, वो टैक्स कैलकुलेशन करते वक्त अपना खुद का फॉर्मेट यूज कर सकता है। आप मॉड्यूल ओपन करके देखेंगे तो आधी से ज्यादा फिगर तो उन्होंने डायरेक्टली लाई हुई है, ये अज्यूम करके कि आपको एक बार रेट बता दिया तो आपको अंदर के कैलकुलेशन भी समझ गए होंगे, और इसीलिए उन्होंने वर्टिकल फॉर्मेट यूज किया, राइट। बट एट द सेम टाइम हमें तो कैलकुलेट करना है, वी विल यूज अ डिफरेंट फॉर्मेट, हालांकि आंसर आपका वही आएगा, राइट। देखिए सबसे पहले इसे दो कैटेगरी में बांटिए, ये फॉर्मेट आपको तब भी हेल्प करेगा जब आपको कैटेगरी वाइज सरचार्ज निकालना है। नॉर्मल इनकम और स्पेशल इनकम, ये फॉर्मेट मेरा ओन्ड फॉर्मेट है, मैं जानबूझ के इस फॉर्मेट में सॉल्व करता हूं, और ये सीखा मैंने अपने घर से। घर से मतलब जब अपने घर पे मेहमान आते हैं और मान लीजिए नाश्ता आया है बाहर से, आपके घर पे पहले क्या किया जाता है, आपको खाने दिया जाता है या स्पेशल कैटेगरी पहले? लॉजिकल आप सबसे पहले इनकम को देखें, ऑब्जर्व करें और ढूंढें इनमें स्पेशल कौन कौन है। आई थिंक कैजुअल स्पेशल है, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म, ये तीन स्पेशल दिख रहे हैं हमें। सबसे पहले स्पेशल को बाजू कीजिए, दो इंपॉर्टेंट पॉइंट, स्पेशल रेट ऑफ इनकम आर नॉट एलिजिबल फॉर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट, दे आर नॉट एलिजिबल फॉर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट एंड हेंस दे आर डायरेक्टली चार्जेबल एट द रेट एट विच इट इज स्पेसिफाइड इन द इनकम टैक्स एक्ट। सो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अंडर सेक्शन 112, 3 lakh इंटू 20% दैट विल कम टू 60,000। एनहांस करने के लिए आप इसे रुपीज और इसे पर्टिकुलर्स में डाल देंगे तो आप बिल्कुल इंस्टीट्यूट के ही फॉर्मेट में आ जाएंगे। बस एनहांस कर दो, फॉर्मेट अपना यूज करो, कैटेगरी उनकी बना दो, भले यहां पे वर्किंग नोट बना दो। दूसरा था शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन अंडर सेक्शन 111A, 2 lakh इंटू 15%, 30,000। कैजुअल इनकम, फाइव लाख इंटू 30%, 1,50,000। टोटल टैक्स, इसे भले ही आप ए और बी नाम से भी दे सकते हो, 2,40,000। आपका स्पेशल टैक्स पूरा बाजू हो गया, स्पेशल इनकम नॉट लायबल टू बेसिक एग्जम्पशन लिमिट। यानी एक चीज जो हमें अब समझी, यहां आकर के बाजू में लिख सकते हो नॉट एलिजिबल, एक मिनट अभी मत लिखिए, आपको एक और पॉइंट समझना है फिर लिखते हैं, रुको। अब जितनी इनकम बची ये सब नॉर्मल कैटेगरी इनकम, दोनों को ऐड कर दो, 6 lakh और 3 lakh बिकेम्स 9 lakh। इस 9 lakhs पे आप जैसे नॉर्मल स्लैब रेट से इनकम निकाल रहे हो बिल्कुल उसी तरीके से टैक्स निकाल लो। इसको मान लो इनर कॉलम मान लेता हूं, इसे एक्सटर्नल कॉलम मान लेता हूं, इन्हें पर्टिकुलर्स मान लेता हूं। 9 lakh में से अप टू 5 lakh तक का टैक्स आपको पता ही है, इज इट 12,500? बैलेंस 4 lakh, इस पे टैक्स रेट 20%, 80,000। इसको हम पार्ट दे देते हैं ए, इसका टैक्स हुआ 92,500।
जब ऑफिसेज में सॉल्व करते हो लगता है इतना कुछ होता होगा कैल सॉफ्टवेयर के अंदर में, क्योंकि तुम सिर्फ ऊपर इनकम डालते हो और नीचे टैक्स आ जाता है, पर यू नो थियोरेटिकल लाइफ में तुम्हें ईच एंड एवरी पॉइंट कैलकुलेट करना पड़ता है. और देखो ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है. अगर मैं प्रैक्टिस ना कराऊं और मैं भी रीड करवा दूं जो लिखा है मेरी बुक में, मतलब नहीं आएगा साहब. आई कैनॉट जस्टिफाई एज अ टीचर, क्योंकि बच्चे को तो वहां लिखना ही है, वहां सॉफ्टवेयर नहीं है या वहां पढ़ के काम नहीं हो जाएगा, उसको तो सॉल्व ही करना पड़ेगा ये चीज. क्या खत्म हो गया? ओ बापू नहीं, अब इन दोनों को करने का ऐड, टोटल टैक्स ए वाला और बी वाला, दैट कम्स टू 332,500. यहां पे भी आप रुपीज एंड पर्टिकुलर्स डाल सकते हैं. एड बताइए, सरचार्ज लगेगा क्या? नहीं. नॉर्मल प्लस टोटल इनकम डज नॉट एक्सीड 50 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़, 5 करोड़. पर डायरेक्टली एचईसी अप्लाई किया जा सकता है एट द रेट ऑफ 4%. 13,300 यह आ गया आपका टोटल टैक्स, 345,800. I hope you will agree, this is a much easier format. एक और फायदा क्या है इस फॉर्मेट का? स्पेशल कैटेगरी आपको पहले ही पता चल जाएगी तो सरचार्ज कैटेगराइजेशन के लिए इजी रहेगा. यह है फायदा इसका, समझ में आई बात? ये फायदा है इसका. हालांकि इंस्टीट्यूट ने ऐसा कोई फॉर्मेट कुछ नहीं दिया है, इंस्टीट्यूट का खुद का भी फॉर्मेट नहीं है, उनने बस वर्टिकल फॉर्म में दे दिया है अंदर एक्सप्लेन करे बगैर. सो आप बिल्कुल इसे यूज कर सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है. आधा कैसे वाट रहा? मस्त लग रहा है, थोड़ा सा अच्छा लग रहा है. लाइफ में पहली बार कुछ तो कैलकुलेट कर रहा है और समझ भी आ रहा है. ट्राई करोगे खुद से? चलो लो एक और. पीजीबीपी $18 lakhs, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अंडर सेक्शन 112A $6 lakh, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस $9 lakh, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन $2 lakhs, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन अंडर 111A $5 lakhs, हॉर्स रेस विनिंग $4 lakh, कंप्यूट टैक्स. अब मुझे बताओ, जब तक आपको स्पेशल रेट से कंप्यूट नहीं करते आता था, आपको स्पेशल सरचार्ज निकालना कहां से समझता था? इसीलिए बोला पहले ये सीखो फिर वो सीख लेना. एस्टिमेटेड टाइम टू सॉल्व 4 मिनट, 4 मिनट में खत्म करना है अलॉन्ग विद द फॉर्मेट ए बी पर्टिकुलर्स रुपीज सब.
Then should I solve? Check. 5 lakh into 10%. Sir, 6 lakh. 1 lakh rupees as exemption. सुनो इधर. यहां तुम्हें क्या करना है? लिखना है पूरा 6 लाख. Less exempt. दिखाना जरूर पड़ेगा एग्जामिनर को. क्या कर रहे हैं? कितने लोग फंसे? पूरा 6 लिया, करेक्ट. 6 लेने का नहीं. शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन 5 लाख इंटू 15%. हॉर्स रेस 4 लाख इंटू 30%, 1,20,000. सो बी कम्स टू 245. इज बी कम टू 245? लेट्स कम टू ए. जो बचा सब स्पेशल में. सर शॉर्ट टर्म भी? हाँ भाई हाँ. इज इट 29 लैक्स? अप टू 10 लैक्स यू नो. 1,12,500. Whatever is the balance, 19 lakh, tax rate 30%. Don't apply the word shortcut, TR, bell, pura likho. You are not writing an SMS. 5,70,000. Yehi choti choti mistake hai jo yahan pe takleef degi. 682,500 A. Now what is my responsibility? मर्ज ए एंड बी. समझ लो दो एक्सेल शीट बनाई और दो एक्सेल शीट को मर्ज कर रहे हो. फॉर्मेट वही है. दो एक्सेल शीट को मर्ज कर रहे हो. टोटल टैक्स ए प्लस बी 927,500. यू टेल मी इज सरचार्ज एप्लीकेबल. चेक चेक आउट योर टोटल इनकम. Is it exceed 50 lakh? No. So directly apply HEC at the rate of 4%. ₹964,600 final tax calculation. आता कसं वाटते? भारी. ऐसे बहुत प्रॉब्लम सॉल्व करने हैं. हालांकि मैंने अब तक सिर्फ 5 ही एग्जाम्पल सॉल्व कराए. आप 5.1 5.2 को मत गिनिए. ऐसे ही 400 करने हैं एग्जाम्पल. गेटिंग मालिक? पक्का समझ में आ गया? मैं कहता हूं नहीं आया. एक और सॉल्व करो, सब समझेगा कि सच में तुमको आया है क्या.
PGBP 1 lakh. HP ब्रैकेट में मत लिखना भूलना, कंप्यूटेड 50,000. इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस 10,000. लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन अंडर 112, 2 lakhs. Compute tax. पूरे 4 मिनट आपके पास. क्या हुआ, कुछ अटक रहा है कहीं? आपका तो आर्टिकल चिप हो गया 2 साल का. कहां अटक गया बेटा? सॉल्व करके भी वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा ना. चलो आंसर तो बताओ क्या है. 10,400. ओके सर, आइए मैं आपको समझाता हूं. इस चीज को हम कहते हैं स्पेशल एडजस्टमेंट. इस चीज को हम क्या कहते हैं? स्पेशल एडजस्टमेंट. सी नाउ हियर इन दिस प्रॉब्लम, नॉर्मल इनकम इज 1,60,000. डू यू अग्री? एंड असेसी हैज अ स्पेशल इनकम. असेसी हियर कैनॉट एब्सॉर्ब बेसिक एग्जम्पशन लिमिट एंड हैज गॉट अ स्पेशल इनकम. अब एक संवाद सुनिएगा और एज अ रैशनल ह्यूमन आप मुझे बताइएगा इस संवाद के बाद में कि क्या सही है. ठीक है, असेसिंग ऑफिसर अभी लाओ, चलो लाओ, तुम्हारा बेसिक एग्जम्पशन लिमिट तो खत्म नहीं हो रहा है, तुम्हारे पास स्पेशल इनकम है. स्पेशल इनकम लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, उस पर 20% प्लस सेस. चलो निकालो, चलो लाओ जल्दी. सर एक मिनट, आई एम अ टैक्समैन, मुझे टैक्स देने में कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं इस देश का एक आम नागरिक हूं जो जिसको लॉ फॉलो करना है. पर सर मेरा बेसिक एग्जम्पशन लिमिट खत्म नहीं हुआ है. आपने मुझे कहा था कि मुझे अधिकार है बेसिक एग्जम्पशन लिमिट लेने का, क्यों ना हम ऐसा करें? मेरे पास स्पेशल इनकम भी है और मेरे साथ बेसिक एग्जम्पशन लिमिट एब्सॉर्ब नहीं हो रहा. मैं मेरी स्पेशल इनकम को यूज कर लेता हूं अगेन बेसिक एग्जम्पशन लिमिट, एंड वॉट एवर इज द बैलेंस आई एम रेडी टू पे द टैक्स एट योर स्पेशल रेट. नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा. हा ना ना हा नहीं ऐसा नहीं होता. हा गलत है ये. आपको स्पेशल रेट पे टैक्स देना होगा स्पेशल इनकम में. सर एक मिनट, पर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट मेरा नॉर्मल अधिकार है या नहीं है आप बताइए, मुझे दिया गया है या नहीं है? दैट असेसी इज लायबल टू बेसिक एग्जम्पशन लिमिट. और मैं आपको बताता हूं सरकार ने बेसिक एग्जम्पशन लिमिट क्यों रखा है.
आपने मुझसे पूछा नहीं, पर बताना तो मेरा अधिकार है। कभी आपने पूछा ढाईला की बेसिक क्यों रखा गया? इसके पीछे भी कुछ लॉजिक हो सकता है। है एक लॉजिक, लॉजिक यह है कि आज एक मिडिल क्लास फैमिली को पर मंथ का खर्चा कैसे भी कर लें तो भी 20,000 तो लगता ही लगता है। एक रैशनल सारी जरूरतें पूरे करके 20,000 रुपए तो उसे लगेगा ही लगेगा। किसी भी शहर में 8 से 10 हजार रुपए रेंट, 6 से 7 हजार रुपए किराना एंड ऑल, प्लस बच्चों की फीस एंड ऑल, मिनिमम से मिनिमम 20,000 रुपए लगना ही लगना है उसे। 20,000 × 12 240,000 प्लस 10,000 रुपए एडिशनली आया गया और अदर चीजों के लिए। दैट्स हाउ गवर्नमेंट हैज कम टू 250। हालांकि ये कहीं लिखा नहीं है, बट जब आप कमेंट्री पढ़ते हैं तब आपको पता चलता है कि एक आम आदमी के जो खर्चे हैं हर मंथ के 20,000 के ही है, कैसे भी कर लें। अगर उसे एक एवरेज मिडिल लाइफ जीनी है, नॉट बिलो पॉवर्टी लाइन, अगर एक मिनिमम एवरेज लाइफ भी जीनी है तो उसे 20,000 चाहिए। तो सर मुझे मेरा बेसिक एग्जम्पशन लिमिट दीजिए, बैलेंस जो भी होगा आपका मैं स्पेशल रेट पे भरता हूं टैक्स, मुझे क्या प्रॉब्लम है। बताइए एज ए नॉर्मल रैशनल आप टैक्स पेयर होते तो आप क्या कहते? आप भी सेम बात कहते कि आप मुझे मेरा बेसिक एग्जम्पशन लिमिट दे दो पूरा का पूरा, इसके बाद जो बैलेंस स्पेशल इनकम बचती है आई विल पे द टैक्स ऑन बैलेंस स्पेशल इनकम, नो प्रॉब्लम। इज देयर एनी प्रोविजन इन इनकम टैक्स विच अलाउ दिस? यस, ऐसा हो सकता है। बट सर हमने तो इंटर में, ये आपकी गलती थी, आपने स्मार्ट डिसीजन नहीं लिया। पर ऐसा है दैट इफ द असेसी कैन नॉट एब्सॉर्ब बेसिक एग्जम्पशन लिमिट एंड हैज स्पेशल इनकम अंडर 112 और 112A बियॉन्ड 1 लाख, सच स्पेशल इनकम will be first adjusted towards basic exemption limit and balance if any will be chargeable at special rate. Balance if any will be chargeable at special rate. So इस केस में क्या किया जाएगा? सर इस केस में बड़ा सिंपल है, इसमें लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन भी एड कर देंगे। कितना? आप देखिए 250,000 माइनस 160,000, 90,000 की जरूरत पड़ रही थी, 90,000, दिस इज 2,50,000 टोटल इनकम लेस एग्जम्पशन लिमिट, 2,50,000 देर विल बी निल। नाउ हियर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, व्हाट वाज लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन? 2 लाख लेस used towards basic exemption limit, आपने पूरा लिखना, मैंने शॉर्टकट में लिखा है। How much it was utilized? 90,000. What is the balance? 1,10,000. Apply the special rate of 20%. You will come across the tax liability. I think अब A और B करके कोई मतलब ही नहीं है, only B ही है। Total tax 22,000 less rebate under section 87A. Sir, rebate भी मिलेगा? Brother, total income does not exceed 5 lakh. ऐसे भूलते नहीं है, रिबेट के लिए नॉर्मल प्लस स्पेशल पीछे जाके देखो लिखाया है, पीछे जाओ, नॉर्मल प्लस स्पेशल ब्रैकेट में खुद ने हाथों से लिखा है। जब हम रिबेट कंसिडर करेंगे दोनों इनकम कंसिडर की जाती है। ला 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 ला, याद आया क्या? व्हाट इज द टैक्स बैलेंस? 9,500 add HEC at the rate of 4%, 389,880 is the final tax liability. सॉफ्टवेयर में ये सब पता नहीं चलता भाई साहब,
सॉफ्टवेयर में आप सिर्फ और सिर्फ कॉलम फिल करते जाओ, नीचे ऑटोमेटिक आ जाता, ना हम दिमाग लगाते। मैं ये नहीं कह रहा हूं गलती है, इट्स द एडवेंट ऑफ टेक्नोलॉजी और ये होना भी चाहिए, बट एट द सेम टाइम मैं आपको ये इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आप में से कई दोस्त, आप लोगों के कई दोस्त जो होंगे उनने सिर्फ टैक्स कैलकुलेशन को क्या है, उन्हें कहां प्रॉब्लम आएगी पता है? आपको और उनको अगर मैं प्रॉब्लम दे दूं आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। समझा या नहीं? और इससे हमारा बनता है छठवा और आखिरी नोट। मैंने आपको कहा था छह नोट बनने वाले हैं, पहला रिबेट, दूसरा सेस, तीसरा राउंड ऑफ, चौथा सरचार्ज, पांचवा स्पेशल रेट, छठवा है स्पेशल एडजस्टमेंट। अगर उस चार्ट के नीचे जगह नहीं खाली होगी ऊपर मार्जिन में लिख देना ताकि एक ही पेज पे सब मिल जाए, फिर भी नहीं होगा तो आगे के पेज पे कहीं पे भी लिख सकते हो स्पेशल एडजस्टमेंट। इफ असेसी कैन नॉट एब्जॉर्ब द बेसिक एग्जम्पशन लिमिट एंड हैज स्पेशल इनकम अंडर सेक्शन 112, 111A, 112A, such special income shall be first used towards basic exemption limit and balance income taxable at special rate. It must be noted that these adjustments are possible only out of these three sections. It cannot be adjusted against casual income. It cannot be adjusted against any other special income. It can be adjusted only against these three sections. Then, one of the student may ask, Sir, हमारे पास तीनों है, पहले किससे adjust करें? This is the question you should ask as far as tax planning is concerned. I hope you know. Tax planning के हिसाब से अगर देखा जाए तो आपने मुझसे यहां एक question पूछना चाहिए. And that question is कि सर पहले तीनों में से क्या adjust किया जाए? ये question इसलिए भी arise होता है because the tax rate here is 20%, tax rate here is 15% and here 10%. So as a assessee, you will always try to set off 112 first, then 111, then 112A. Because it's a superb tax planning. You will save the tax on behalf of client. Isn't it? As a assessee, tum kabhi bhi pehle 112A adjust karna chahoge. As a AO, tum hamesha pehle 112A adjust karna chahoge. Think from the role. If you are a assessee, working on behalf of client, let's say if you are a chartered accountant, company secretary, CMA, whomsoever, if you are working on behalf of client, you will always try to adjust first under 112. If you are in the place of AO, in the shoes of AO, you will first try to adjust in 112A and collect as maximum tax you can by applying 20% and 15%. So thereby arises another question. Is there any priority list as to whom out of three should be first adjusted? Any rough idea? Hogi? Hogi ya nahi hogi? Nahi hi hai. It's a loophole. Aisa koi categorization nahi hai.
सर तो मैं क्या करूं? ऑब्वियसली टैक्स प्लानिंग 112, 111A, 112A, दिस इज द सीक्वेंस. हाउएवर देर इज नो स्पेसिफिक सीक्वेंस स्पेसिफाइड इन इनकम टैक्स एक्ट. दिस इज यू हु हैज टू डू द टैक्स प्लानिंग एस्पेक्ट. समझ में आई बात? तो देर इज नो सीक्वेंस. लिख लो एक लाइन इसके नीचे ब्रैकेट में, देर इज नो सीक्वेंस इन विच इट कैन बी क्लेम्ड बट इन ऑर्डर टू सेव टैक्स 112, then 111A, then only 112A. However, there is no priority list. ना इनकम टैक्स ने बताया है. पर अगर मान लो असेसमेंट हुआ, AO पहले वो करना चाहेगा. पर यह मेथड भी गलत नहीं है. तो सर मान लो असेसमेंट हुआ, AO ने बोल दिया कि नहीं नहीं ऐसे नहीं, हम ऐसे एडजस्ट करेंगे. तो व्हाट शुड वी डू? ड्राफ्ट रिप्लाई टू AO, टू द असेसिंग ऑफिसर, व्हाट नंबर दिस रिगार्डिंग एडजस्टमेंट ऑफ स्पेशल बेसिक एग्जम्पशन लिमिट. डियर सर, एक रिप्लाई लिखिएगा उन्हें. डियर सर, इनकम टैक्स एक्ट डू नॉट स्पेसिफाई एनी पर्टिकुलर सीक्वेंस इन विच इट हैज टू बी एडजस्टेड. हेंस with a better understanding of law, we have adjusted in the sequence of 112, 111A and 112A, which cannot be said to be illegal or unauthorized. Request you to kindly rectify your order. Thanking you, obliged, your sign. समझ में आई बात? तो उसको ये reply draft करके देना और उससे rectification order की demand करना section 154 में. समझ में आई बात? This is how, as a chartered accountant, company secretary or CMA, your responsibility arises. चल मेरे भाई, अब मैं कह सकता हूं तुझे special adjustment समझती है, right? अभी हमने example लिखा, इस example को नाम दे दो, example number 6. अभी जो last हमने solve किया, और यहां आके लिख देना, refer example number 6. Is it done? So we'll have a short break. Continue after the break. Time nikal gaya, pata nahi chala.
यस सर, वेलकम आफ्टर द ब्रेक। मैं आपको एक बार नोट्स के ऊपर लेके चल लेता हूँ, फटाफट सभी लोग देख लीजिए नोट्स। नॉर्मल रेट ऑफ टैक्स में अभी तक हम लोगों ने सिर्फ फर्स्ट केस डिस्कस किया है, राइट? सीनियर सिटीजन, सुपर सीनियर सिटीजन बाकी है। रिबेट, सबसे पहला नोट है रिबेट। असेसी शुड बी इंडिविजुअल, ही शुड बी रेसिडेंट। टोटल इनकम आफ्टर ऑल एट नॉर्मल प्लस स्पेशल एक्सक्लूडिंग एग्रीकल्चर इनकम एंड एग्जम्प्ट इनकम डू नॉट एक्सीड 5 लाख। सेस इज एप्लीकेबल एट द रेट ऑफ 4% विच इज बीन रीनेम्ड एज HEC। राउंड ऑफ 288A, 288B, टोटल इनकम एंड टैक्स विल बी राउंडेड ऑफ इन मल्टीपल ऑफ ₹10। रूल ऑफ 5 इज एप्लीकेबल। समझा रूल ऑफ 5 क्या है? आखिरी इसको फोकस करने का। फॉर द पर्पज ऑफ टैक्सेशन कंप्यूटेशन, टोटल इनकम डज नॉट इंक्लूड लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन ऑन सिक्योरिटीज, लॉटरी 30% एंड अदर इनकम चार्जेबल एट स्पेशल रेट। तो जब आप यू नो टोटल इनकम कंप्यूट करते रहेंगे टैक्स कंप्यूटेशन पर्पस के लिए, बेसिक एग्जम्पशन लिमिट के लिए, ये इनकम काउंट होती नहीं। इफ असेसी हैज स्पेशल इनकम, वर्ड समझिए, ये नोट देख रहे थे हम। इफ असेसी हैज स्पेशल इनकम, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन नॉट अ कैजुअल इनकम एंड द बेसिक एग्जम्पशन लिमिट इज नॉट एग्जॉस्टेड, देन सच स्पेशल इनकम बी फर्स्ट कवर्ड अप टिल द बेसिक एग्जम्पशन लिमिट एंड बैलेंस इफ एनी विल बी चार्जेबल एट स्पेशल रेट ऑफ टैक्स। सर चार्ज अभी अभी हमने पढ़ा जो 20 सितंबर को आया है, ये हमने कंप्लीट किया एंड स्पेशल रेट प्लस अलॉन्ग विद देयर प्रॉब्लम हम लोगों ने क्या किए, कंप्लीट किए। हालांकि अभी कैटेगराइज वाइज स्पेशल सरचार्ज बाकी है जो आपको पढ़ना पड़ेगा, लेकिन पहले आपके अदर रेट। चार्ट में वापस आइए। आई थिंक हमने 6 नोट अब तक, आपका चार्ट कैसा दिख रहा होगा? लेफ्ट साइड फिलअप है, नीचे का पूरा पार्ट फिलअप है, माइंड भी ऊपर भी फिलअप होगा कहीं, ये सुनो। आइए अब हम दूसरे पार्ट पे चलते हैं, चार्ट का दूसरा पार्ट मिडिल लिखा होगा। असेसी इंडिविजुअल, सॉरी इंडिविजुअल बीइंग रेसिडेंट 60 एंड अबव बट अप टू 80 इयर्स, अप टू 3 लाख निल, थ्री लाख टू 5 लाख 5%, 10,000, 5 lakh to 10 lakh 20%, 1 lakh 10,000, above 10 lakh 30%, इंडिविजुअल रेसिडेंट 60 एंड अबव अप टू 80 इयर्स, 60 एंड अबव अप टू 80 इयर्स। सी दोज हु आर सीनियर सिटीजन हैज बीन प्रोवाइडेड विद द हायर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट दैट इज अप टू ₹3 लाख एनुअली। इवन दो 60 एंड अबव, पहली बात तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम होने के कारण ये बहुत कम केसेस है, बट स्टिल देर आर केसेस। अप टू 3 लाख निल, 3 lakh to 5 lakh 5%, and now 10,000. Since basic exemption limit has been increased, the shortcut is automatically reduced. 5 lakh to 10 lakh 20%, 1 lakh 10,000, and above 10 lakh it will be 30%. Few points which you must know. Point number one, sir, dot age 60, you will use 3 lakh.
You will use 3 lakh because the word used is 60 and above. This category is only for individual who is resident. So let's say a HUF is operating over 70 years. 2,50,000 or 3 lakh? 2,50,000, not 3 lakh. Only individual, not HUF. Because HUF first part mein covered hai. Let's say an individual non-resident having the age of 70 years. Covered under 3 lakh or 2,50,000? 2,50,000, not 3 lakh. Because it is available only to resident. So individual, resident. 60 or above up to 80 years. Right? This is the categorization. Now, there was a circular which is by CBDT given in the notes itself. Page 1.8, circular number 28/2016. Let me tell you what was this circular all about. A comic circular, I would say. ये थोड़ा सा मुझे लगा कि ये जोक किया गया है. बताता हूं आपको रिलीफ कैसा है. मान लीजिए अगर ऑन द 1st April इन द प्रीवियस ईयर एसएससी वाज अ नॉन सीनियर सिटीजन, इन द प्रीवियस ईयर एसएससी वाज अ नॉन सीनियर सिटीजन, ऑन द 1st day ऑफ असेसमेंट ईयर, ऑन द 1st day ऑफ असेसमेंट ईयर, दैट इज ऑन 1st April, ही बिकेम सीनियर सिटीजन. द सर्क्यूलर इज ओनली वर्किंग फॉर 1st April, नॉट वर्किंग फॉर 2nd April. The circular is working only for 1st April, not 2nd April. Now understand, what is the circular? Hilarious circular. In the previous year, SSE is not a senior citizen. On the 1st day of assessment year, he became the senior citizen. A question arises whether he is eligible for higher basic exemption limit or not. Some thoughts says that since in the previous year is not a senior citizen, he should not be eligible for an higher basic exemption limit, which they are correct. So there arises a very simple question. You are a senior citizen or not? When you have to check? At the time of filing a return or in the previous year in which income is earned? There was a question in front of CBDT. Point A. Point B. Let's say if the birthday arises on 1st April itself, is he eligible for an higher basic exemption limit or not? This is the another question which comes in front of CBDT. CBDT, giving relief to those who have the birthday on 1st April, said that if assessee became senior citizen on the 1st day of assessment year, he would be eligible for a higher basic exemption limit of 3 lakh or 5 lakh, depending upon the age of 60 or 80. So read the circular number 28/2016 with me. Individual, provision is applicable only to individual. Individual who has attained the age of 60 or 80 on the 1st April. आगे की बात नहीं कर रहे वो लोग. On the 1st April. मतलब जिस जो 2 April को पैदा हुआ वो बोलेगा मतलब मैं कौन? बेवकूफी ना. मेरी गलती थोड़ी नहीं थी मैं 2 को आया. But 2 के लिए benefit ही नहीं है. Benefit किसके लिए? 1st April के लिए. भाई साहब. Right? So, individual who has attained the age of 60 or 80 on the 1st April would be eligible to a higher basic exemption limit. This circular is based on a Prabhu Dayal Sisma versus the state of Rajasthan and another. So, this case was actually case tha, Prabhu Dayal Sisma versus the state of Rajasthan, which was under one day for the assessee ko higher basic exemption limit deny nahi kiya gaya. Aur us case ko maddenazar rakhte hue, CBDT ne ye general kar diya. जिनका बर्थडे 1 अप्रैल को है, ये कहते हुए कि दुनिया आपको फूल बनाती है बट हम आपको फूल जैसा रखेंगे. दुनिया आपको फूल बनाती है, हम आपको फूल जैसा रखेंगे. एंड वी विल गिव यू द हायर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट बेनिफिट. गेटिंग और नॉट? सो प्लीज राइट डाउन, दिस इज द सर्कुलर. क्या चीज? 1st April ऑफ द असेसमेंट ईयर. So, आप आगे कहीं लिख सकते हैं, मैं यहां लिख रहा हूं. सर्क्यूलर नंबर 28/2016. इफ असेसी बिकेम्स सीनियर सिटीजन
on the first day of assessment year, he would be eligible for higher basic exemption limit. He would be eligible for higher basic exemption limit. Done, sir? Yes, sir. Individual 60 and above up to 80. Third category was individual 80 or above who is resident. Again, we are talking about a person who is resident and a person who is senior citizen. However, this category in income tax is called as super senior citizen. Whenever you will read the Bare Act, they uses the word super senior citizen. Up to 5 lakh, nil. 5 lakh to 10 lakh, 20%. Above 10 lakh, 30%. Then, 5 lakh तक कोई टैक्स नहीं. अगेन, अगर कोई व्यक्ति इस कैटेगरी में आने के लिए, आपके पास तीन चीजें होनी जरूरी है. पहला, आप जिंदा होने जरूरी है. दूसरा, इनकम भी कमाना जरूरी है. और तीसरा, इनकम 5 लाख से ऊपर जाना जरूरी है. हाल फिलहाल में दो ही लोगों के साथ हो रहा है अगर देखा जाए तो. पहले रजनीकांत साहब और दूसरा वो MDH वाले बाबा जी, जो आप इतने से थे तब भी वो वैसे ही दिखते थे और इतने बड़े हो गए तब भी वो वैसे ही दिखते हैं. देखा है कि नहीं? महाशय धर्मपाल सिंह जी. सो 5 लाख रुपए तक कोई टैक्स नहीं. 5 लाख से 10 लाख रुपए 20% टैक्स एंड अबाउट 10 लाख 30% टैक्स. यस और नो? चलिए, ये थे आपके नॉर्मल टैक्स रेट. आप पूरा चार्ट एक बार वापस से देखना. एक ही चार्ट में सब कुछ कवर कर लिया हम लोगों ने. इस चार्ट को अंडरस्टैंड करना. इंडिविजुअल रेसिडेंट बिलो 60, नॉन रेसिडेंट इरिस्पेक्टिव ऑफ एज, HUF, AOP, BOI, AJP, अप टू 2,50,000, नील 2,50,000 टू 5 लाख 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, अबाउट 10 लाख 30%, 60 एंड अबाउ 3 लाख, 3 टू 5 लाख अबाउट 10 लाख, राइट, 5 लाख, 5 टू 10 एंड अबाउट 10. नीचे 6 नोट आई है, रिबेट, सरचार्ज, सेस, राउंड ऑफ, स्पेशल रेट, एडजस्टमेंट फॉर स्पेशल रेट. क्लियर है? और एक सर्कुलर आया, सर्कुलर नंबर 28/2016. क्लियर है मालिक? आगे आते हैं. सर, ये तो हुए नॉर्मल रेट्स. अब हम आते हैं अदर रेट्स के ऊपर. चाहे तो एक फ्रेश पेज ले सकते हैं, अदरवाइज आपकी मर्जी. टैक्स रेट फॉर अदर्स. Till now, हमने सिर्फ इंडिविजुअल HUF, AOP, BOI, AJP के देखे, बट अभी भी फर्म एज अ असेसी बाकी है, LLP का टैक्स रेट बाकी है, लोकल अथॉरिटी का टैक्स रेट बाकी है. सो फर्म, LLP, लोकल अथॉरिटी,
to 1 crore, beyond 1 crore. Up to 1 crore, total income into 30% plus 4%. Beyond 1 crore, total income into 30% plus 12% plus 4%. So local authority. Firm LLP local authority. Up to 1 crore rupees. There is total income into 30% plus 12%. Point to be noted. Basic exemption limit is not applicable. Whatever income earned, directly 30% tax. Directly 30% tax. Ask me why. Inko kaun sa ghar bar har mahine ke kharche hain? These are artificial judicial person. Hence, basic exemption limit not given. This is the logic. Yes or no? So, whatever, if they earn single rupee, directly 30% tax plus 4% surcharge. If the income exceed 1 crore, check, the surcharge rate is 12%. Right? This surcharge is not changed irrespective of head of income. Yes or no? Second, company bahut sara change. Change nahi, bahut sara change. Pehle to main aapko notes dikha deta hu. ये नॉर्मल टैक्स रेट हमने पूरा का पूरा खत्म किया बेटा पेज नंबर 1.8 के ऊपर. हमने नोट्स खत्म किए पूरे पेज नंबर 1.9 के ऊपर. हमने स्पेशल सरचार्ज एंड स्पेशल रेट पेज नंबर 1.10 के ऊपर ये खत्म किया. ये आया है एकदम नया सेक्शन, सेक्शन 115BAA, टोटली एप्लीकेबल टू न्यू डोमेस्टिक कंपनीज. कैसे आया है? टैक्सेशन ऑर्डिनेंस 2019. अब जितने दोस्तों का आपका मे का क्लास हो चुका होगा उनको ये अमेंडमेंट के तौर पे पढ़ना होगा, और जो ये क्लासेस ले रहा होगा उनको ये साथ साथ में मिलेगा. आप बताइए सही हुआ आपके साथ या गलत हुआ? बहुत सही हुआ. अमेंडमेंट करने जाते फ्रस्ट्रेशन आता वो अलग. क्यों? क्योंकि प्रॉब्लम पूरे उस हिसाब से सॉल्व करने पड़ते थे. फिर खत्म नहीं हुआ है, एक और सेक्शन ऐड हुआ 115BAB, अनादर न्यू सेक्शन फॉर द एग्जिस्टिंग कंपनी. अगर मैं करंटली बात करूं, कंपनी हैज गॉट 4 डिफरेंट रेट्स. जस्ट डोमेस्टिक कंपनी हैज गॉट 4 डिफरेंट रेट्स एंड इट इज अ चॉइस ऑफ कंपनी विच रेट टू ऑप्ट फॉर. थोड़ा सा अजीब लग रहा है सुनने से कि कंपनी तो हमेशा फिर वही सिलेक्ट करेगी जो सबसे लोअर होगा. गलत. कंडीशंस दिए गए हैं, ये देखिए साहब, 8-8, 9-9 कंडीशंस हैं, सेटिस्फाई करेंगे तो मिलेगा. और इसके लिए इतना बड़ा चार्ट बनता है शॉर्टकट में भी. मतलब जब पूरा प्रोविजन मैं आपको समझा दूंगा, इसको शॉर्टकट में समझने के लिए ये चार्ट मैंने खुद दे रखा है आपके नोट्स में पेज नंबर 1.15 पे. पर उस चार्ट को समझने के लिए पहले आपको कंपनीज के नॉर्मल सिचुएशन और इसकी पूरी हिस्ट्री को आपको समझना पड़ेगा. हिस्ट्री में जाते हैं जरा, मजा आएगा. 2013 कंपनी का एक ही रेट हुआ करता था 30%, राइट? जब तक के मोदी गवर्नमेंट नहीं आई थी. मोदी गवर्नमेंट अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो के अंदर में बताती है कि बॉस हम कंपनी का टैक्स रेट रिड्यूस करेंगे, हम मैन्युफैक्चरिंग लेके आएंगे, कंपनी को बढ़ाएंगे, मैन्युफैक्चरिंग के लिए प्रमोट करेंगे, हम मेक इन इंडिया लेकर के आएंगे. 2014 मोदी गवर्नमेंट इलेक्ट होती है. उस टाइम फाइनेंस मिनिस्ट्री का दावेदार दिया जाता है लेट श्री अरुण जेटली के हाथ में. ऑब्जेक्टिव, वादे बहुत किए गए थे और इन वादों को पूरा भी करना था. 2015 आता है. 2015 के अंदर में पहली बार ये लोग प्रोविजन लेकर के आते हैं
the tax rate for the company will be reduced by 1% every year. Puri history sunna bahut acche se. 1% every year in the next 5 years, by 2019 the rate will come down to 25%. Har saal 1% ka reduction marne ka approval aata hai. Aur is tarike se aapka kya hota hai, 1% ka reduction 29, 28, 27, 26, 25 तक के लाने की बात होती है 2019 तक. पहले साल किया भी जाता है, 29% का रेट लेकर के आ जाते हैं, किया भी जाता है बहुत अच्छे से, राइट. अगले दो साल ये रेट रिड्यूस करना भूल गए. भूल क्या गए साहब, ओरिजिनल फैक्ट ये है, भूले भूले कुछ नहीं. ओरिजिनल फैक्ट ये है दैट ड्यू टू द रिडक्शन ऑफ 1%, ड्यू टू दैट रिडक्शन ऑफ 1%, इकोनॉमी हिल जाता है, इनके बजट एक्सपेक्टेशन हिल जाते हैं. क्योंकि उसी टाइम जीएसटी की भी बातें चल रही थी लेके आने की, इनके पूरे बजट एक्सपेक्टेशन हिल जाते हैं. तो अगले दो साल ये रिड्यूस ही नहीं करते. कुछ दो साल बाद अपोजिशन पार्टी के लीडर को समझ आता है कि अच्छा टैक्स रेट नाम की कोई चीज होती है, बराबर है. वहां से दीदी चिल्लाते, ए ना चल बे, गलत है ये, तुमने वादा किया था तुम कंपनी का टैक्स रेट रिड्यूस करेगा, किधर है वो. ऊपर मफलर वाले बाबा चिल्लाते, मफलर वाले बाबा, राइट, ये गलत है, इसकी जांच होनी चाहिए. आपने कहा था आप टैक्स रेट रिड्यूस करेंगे, कहां है ये रिड्यूस टैक्स रेट. महाराष्ट्र से भी अपोजिशन में कुछ लोग चिल्लाते, चालणार नाही, जर टैक्स कमी केला नाही, मारल्याशिवाय राहणार नाही. यहां से भी कई लोग चिल्लाते, सब लोग अपना पॉलिटिकल एजेंडा सेक रहे थे. तब गवर्नमेंट को याद आता है, नहीं यार हमने बोला था और हमें टैक्स रेट रिड्यूस करना पड़ेगा. 2016-17 में ये लोग एक यू नो 17-18 में प्रोविजन लेके आते प्रीवियस ईयर के लिए, कि अगर प्रीवियस ईयर 16-17 में टर्नओवर 50 करोड़ के ऊपर का नहीं होगा तो उस कंपनी का टैक्स रेट 25%. बातें घुमाई गई और 100% घुमाई गई, क्योंकि पहले कहा था हर कंपनी के लिए 25 लाएंगे. अब उन्होंने कहा 2017-18 में आके कि किसी का 16-17 में टर्नओवर पहले लाया 50 करोड़, एक मिनट मैं कुछ गलत बोल रहा हूं, पहले लाया 15-16 में अगर टर्नओवर 50 करोड़ के नीचे होगा तो 25%. सारी कंपनी चिल्लाने लगी, वाह मस्त, क्या मस्त लॉलीपॉप दिया ना, अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन आएंगे. 50 करोड़ का टर्नओवर क्या लग रहा है बड़ी बड़ी कंपनीज के आगे. 50 करोड़ का टर्नओवर एक सादा दुकान इलेक्ट्रॉनिक्स वाला भी मार देता है, अगर वो अच्छा इलेक्ट्रॉनिक्स वाला होगा किसी बड़ी सिटी के अंदर में. 50 करोड़ का टर्नओवर कोई बहुत बड़ा टर्नओवर थोड़ी ना, याद रखे हम इनकम की बात नहीं कर रहे, हम टर्नओवर की बात कर रहे हैं. 50 करोड़ का टर्नओवर कोई बहुत बड़ा टर्नओवर नहीं है जब आप एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के बारे में सोच रहे हैं. तो वहां से दो रेट अलग हुए, 25%, 30%, पर कंपनी से एजिटेशन गया कि ये गलत है, रिप्रेजेंटेशन गए कि हमें भी आना है. अगले साल 17-18 में इसे रिवाइज किया गया. 17-18 में कहा गया जिन कंपनी का टर्नओवर 16-17 में 250 करोड़ के ऊपर नहीं है, पहले लाया 50 फिर लाया 250 ताकि मैक्सिमम कंपनीज इसके अंदर आ जाए, जिन कंपनीज का टर्नओवर 16-17 में 250 करोड़ से नीचे है उन्हें 25% लगेगा. भारत की मैक्सिमम कंपनीज को बेनिफिट मिलना शुरू हो गया. अगर फाइनेंस मिनिस्टर के आंकड़े के हिसाब से देखें तो ऑलमोस्ट 82% कंपनीज इसके अंदर में कवर हो रही थी. फिर आता है नेक्स्ट ईयर, इलेक्शन ईयर 2019 प्रपोज बजट आता है, इंटरिम बजट. इंटरिम बजट के अंदर में ये स्कोप को और वाइड कर देते हैं, बोलते हैं किसी का 17-18 में टर्नओवर, किसी का 17-18 प्रीवियस ईयर 17-18 में टर्नओवर 400 करोड़ से नीचे होगा तो उस कंपनी का टैक्स रेट 25%. एंड निर्मला सीतारमन जी कहते, सॉरी पीयूष गोयल साहब, इन अप्रूवल विथ देयर मिनिस्ट्री, और इसी को रीअफर्म किया जाता है फाइनल बजट के अंदर में भी, कि किसी का 17-18 में टर्नओवर 400 करोड़ से नीचे होगा तो उस कंपनी का टैक्स रेट आ जाता है 25% पे.
एंड देयर बाय इससे कंपनी को बेनिफिट मिल, इंडिया की 92.8 कंपनीज को इसका बेनिफिट मिलना शुरू हो जाता है। यानी यहां तक की हिस्ट्री ये है, अब तक, अब जो रेट है वो 30%, अगर कोई कंपनी 17-18 के बाद इनकॉर्पोरेट हुई होगी तो, क्योंकि 17-18 के लिए आपके पास टर्नओवर होना जरूरी था। तो अगर कोई कंपनी 17-18 के बाद इनकॉर्पोरेट हुई होगी 30% रेट, अगर ऑलरेडी इनकॉर्पोरेटेड है और टर्नओवर 400 करोड़ के नीचे है 25% इज द रेट, 400 करोड़ के ऊपर है 30% इज द टैक्स रेट। यहां तक के सब ठीक था, कंपनी को दो ही रेट थे। तो दो रेट कौन से थे बताओ? दो रेट थे 25% इफ द कंपनी इज एग्जिस्टिंग इन 17-18 प्रीवियस ईयर टर्नओवर डज नॉट एक्सीड 400 करोड़। इफ टर्नओवर एक्सीड 400 करोड़ और अ कंपनी इज इनकॉर्पोरेटेड आफ्टर 17-18, देन द रेट इज 30%। देन देयर कम्स अ वेरी ब्यूटिफुल डे इन 2019, इकोनॉमी, इंडियन इकोनॉमी फेजेस स्लो डाउन एज गिवन इन मार्केट, कि स्लो डाउन चल रहा, मार्केट में मंदी चल रही। और इकोनॉमी को बचाने के लिए फाइनेंस मिनिस्टर कुछ मेजर्स लेते हैं। 20 सितंबर को ऑर्डिनेंस आता है और ऑर्डिनेंस ला करके मैडम रेट कट करती हैं, निर्मला सीतारमन जी कंपनी के टैक्स रेट को रिड्यूस कर देती हैं। कहां से? अगर कोई कंपनी एग्जिस्टिंग कंपनी होगी, वो कहती है आप किसी भी तरह का डिडक्शन या एग्जम्पशन मत क्लेम कीजिए, द टैक्स रेट विल बी 22% इंस्टेड ऑफ 25%। द टैक्स रेट विल बी 22%। फर्दर सरचार्ज रेट विल ऑल्सो बी रिड्यूस टू 10% एंड सेस रेट इज 4%। इफेक्टिव रेट कम्स टू अ बिलो रेट 22%, लेकिन उसकी कंडीशन लाई गई। और इस 22% का आपको टैक्स क्लेम करना है तो इसके लिए एक नया सेक्शन इंसर्ट किया गया इनकम टैक्स में, सेक्शन 115 BAA, द रिड्यूस्ड टैक्स रेट फॉर द डोमेस्टिक कंपनी एज इंट्रोड्यूस्ड बाय ऑर्डिनेंस, 22% के रेट के लिए। हाउएवर, ध्यान से सुनिए, हाउएवर दोज हु विश टू कम अंडर दिस स्कीम has to opt for this scheme. What do you mean by opt for this scheme? जाहिर सी बात है, वो लोग कुछ फॉर्म लेके आएंगे, उस फॉर्म के अंदर आपको डिक्लेरेशन देना होगा कि मैं ये डिडक्शन क्लेम नहीं करूंगा, मैं इन इन चीजों को कंप्लाई करूंगा एंड आई कम इन टू दिस कैटेगरी। आपको ऑप्ट करना होगा इस स्कीम को। अगर नीचे दी हुई 1, 2, 3, 4, 5 कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है, देन इफ द अबाव कंडीशन आर सेटिस्फाइड, द टैक्स रेट इज 22% प्लस 10% सरचार्ज प्लस 4% सेस, इफेक्टिवली टैक्स रेट कम टू 25.16 और 17। बराबर है? जो पहले हुआ करता था 25% और 30% प्लस एप्लीकेबल सरचार्ज 7 और 12% प्लस सेस, अब इफेक्टिव रिड्यूस हो जाएगा अगर आप इसे ऑप्ट करते हैं तो, अगर आप इसे ऑप्ट करते हैं तो। 20 सितंबर को एक और बड़ा धमाका हुआ। उन्होंने कहा अ कंपनी विच इज इनकॉर्पोरेटेड आफ्टर 1st October 2019, मतलब 4 दिन पहले वाली, राइट? इफ अ कंपनी इज इनकॉर्पोरेटेड आफ्टर 1st October 2019, then the tax rate will be 15% instead of 22%. The tax rate will be 15%. That means they are giving the push to the new manufacturing concern. They are again promoting make in India, and giving the tax rate of 15% to the company, plus applicable surcharge, plus cess. इसके लिए एक नया सेक्शन इंसर्ट किया गया, सेक्शन 115 BAB, न्यू डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के लिए। इफ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 कंडीशंस आर सेटिस्फाइड, देन द टैक्स रेट इज 15%
plus 10% surcharge plus 4% cess, effective tax rate comes to 17.16%. With a dual benefit, ध्यान से सुनिए, अभी पूरी हिस्ट्री बाकी है. With a dual benefit, if the company opts for 22% or 15%, depending upon the company's date of incorporation, right? No MAT is applicable to this company. Means you pay a flat rate of 22% plus surcharge plus cess or 15% plus surcharge plus cess, and no MAT will be applicable to you. बोल तो दिया. और कंपनीज को ऑप्शन दे दिया कि आप चाहें तो इस रेट के अंदर आ जाएं. कोई एग्जिस्टिंग कंपनी है वो इस रेट के अंदर ऑप्ट कर सकेगी. बहुत बेहतर, सब बहुत अच्छा चल रहा था. फिर आता है 2 अक्टूबर की डेट. 1 अक्टूबर को वो कंपनीज इनकॉर्पोरेट होने वाली थी जिनको 15% के रेट लगने वाले थे. 2 अक्टूबर गांधी जयंती, 2 अक्टूबर 2019 गांधी जयंती, 3 दिन पहले शायद इन्होंने कहा था हम मैट अप्लाई नहीं करेंगे. 20 सितंबर को कहा था. अपने इस डिसीजन को उन्होंने विड्रॉ कर लिया. उन्होंने बोला नहीं नहीं, हमने ऐसा कुछ नहीं करेंगे. हम उल्टा कंपनी से कहेंगे कि आप जानबूझ के 30% के स्लैब में आए और अपना मैट क्रेडिट लें. क्योंकि जब आपने कहा हम मैट अलाउ नहीं करेंगे, मैट आपको पे करने की जरूरत नहीं, इंडस्ट्री से क्वेश्चन रेज होने लग गए सीबीडीटी के सामने और हजारों क्वेश्चन गए. तो उन कई सालों से चलते आ रहे हैं मैट क्रेडिट का हम क्या करेंगे जो 115 जेडब्ल्यू के अंदर में चल रहा है. आई थिंक हर एक व्यक्ति ने अपने आर्टिकलशिप में यह काम जरूर किया है. इंस्टेड मैक्सिमम पीपल पे मैट रादर इनकम टैक्स, ऐसो नो. अब हर कोई व्यक्ति क्लेम करने लग गया कि आपने तो हमसे कहा था, अभी 20 दिन पहले ही कहा था, रादर 10 दिन पहले ही कहा था कि आप मैट क्रेडिट मत लीजिए, ये रेट ले लीजिए. अब आप कह रहे हैं मैट नहीं नहीं, मैट तो तुमको देना ही है. कहना क्या चाहते हो, कंफ्यूज क्यों कर रहे हो? जो कुछ भी हुआ, सीए फाइनल स्टूडेंट, टैक्स पेयर, फाइनेंस मिनिस्ट्री, सीए फाइनल स्टूडेंट, ये तुम्हारे लफड़े में ना मेरे सिलेबस के लग गए. कुछ हुआ नहीं हुआ, चलो तुम्हारे चक्कर में मेरे लग गए. 2 सेक्शन और पढ़ने हैं, इन 2 सेक्शन की कंडीशन याद करनी है. प्रॉब्लम सॉल्व करते वक्त हमेशा याद रखना है 4 रेट में से अप्लाई क्या करना है, 4 रेट में से अप्लाई क्या करना है. इस चक्कर में मैट के प्रॉब्लम चेंज हो जाएंगे. टैक्सेशन ऑफ कंपनी नाम का एक चैप्टर है, वो चेंज हो जाएगा. कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम के प्रॉब्लम चेंज हो जाएंगे. इनफैक्ट मेरा मे का 20 का बैच ऑलरेडी रिकॉर्डेड हो चुका था पूरा का पूरा. मैं वापस से रिकॉर्ड कर रहा हूं, वो चेंज हो जाएगा पूरा का पूरा. और अमेंडमेंट के अंदर में जब ये बच्चे को बताएंगे उसके ऊपर एक और बड़ा बम गिरेगा, उसका विश्वास उड़ जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से कि कर क्या रहे हो भाई साहब आप. पहले 25, 5 साल से कंटिन्यूसली रेट चेंज किए जा रहे हैं. पहले लाया 25, सॉरी पहले था 30, 30 से लाया 25, फिर एक नया रेट लाया 22, 15, और अब कंपनी खुले में ऑप्शन लेके घूम रही है. या तो 25-30 ऑप्ट कर लो और मैट क्रेडिट लो धूमधाम से, मैट लॉसेस कैरी फॉरवर्ड करो, मैट के जो क्रेडिट है वो कैरी फॉरवर्ड करो. दूसरा 22% को ऑप्ट करो और क्या करो, मैट मत लो. फिर 2 अक्टूबर को कहते हैं नहीं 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 नहीं, क्लैरिफिकेटरी सर्कुलर लेकर के आए. क्या लेके आए, क्लैरिफिकेटरी सर्कुलर. जब भी कोई नया पोस्ट आता है, जब भी कोई नया नोटिफिकेशन आता है, सर्कुलर आता है, कोई ऑर्डर आता है, मैं हमेशा इसे मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स टेलीग्राम इंस्टाग्राम पे पोस्ट करता हूँ. इनफैक्ट मेरे फेसबुक पे, हालांकि मैं फेसबुक के ऊपर इतना ऑपरेटिव नहीं हूँ, बहुत ज़्यादा ऑपरेटिव नहीं हूँ, मेरा टीम हैंडल करता है, मैंने आपको पहले दिन ही बता दिया. इंस्टाग्राम के ऊपर मैं पोस्ट करता हूँ, इंस्टाग्राम पे चेक कीजिएगा साहब. मैंने उस दिन जिस दिन ऑर्डर आया 20 सितंबर को वो डाला, वो खत्म हुआ तो 2 अक्टूबर को फिर से अमेंडमेंट बोल करके एक और पोस्ट डाला कि बस फिर से अमेंडमेंट हुआ है. सर
इस बार तो हाइट क्या हो गई मालूम है, स्टूडेंट तो स्टूडेंट टीचर परेशान हो गया, क्योंकि पहले तो आपने बजट लेट लाया, बजट लेट लाया, बैचेस लेट हुई, नोट्स अमेंड होने में टाइम लग गया। मैंने खुद मेरे ट्विटर हैंडल पे 4 बार निर्मला सीतारमन जी को और इनकम टैक्स इंडिया को टैग करके कहा, प्लीज कैपिटल गेन का कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स नोटिफाई करो, कैपिटल गेन का कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स नोटिफाई करो। मैंने खुद 4 बार ट्वीट किया, अब जाके ये लोग लेकर के आते हैं। आप बताइए, जिनका मई अटेम्प्ट है, जिनका नवंबर अटेम्प्ट है, वो बच्चा तैयारी कब करे? क्या दिन भर अमेंडमेंट ही पढ़ता रहे डीटी का? मतलब हर बार होता है आईडीटी में बहुत ज्यादा चेंजेस होते हैं, इस बार डीटी में बहुत ज्यादा चेंजेस हो गए हैं। और सिर्फ बेसिक टैक्स कैलकुलेशन का चैप्टर आप देख लो कितना बदल गया। शांति से हम कंपनी रेट पढ़ाते थे, इस चक्कर में पूरा बदल गया। 2 नए सेक्शन ऐड हो गए, उन नए सेक्शन की कंडीशन ऐड हो गई, इंस्टीट्यूट के लिए प्रॉब्लम बढ़ाने के स्कोप और बढ़ गए। एक एडजस्टमेंट डालेंगे, बच्चे को अगर एक पॉइंट नहीं पता होगा, पूरा का पूरा काम खत्म। हालांकि सबसे अच्छी बात यह है कि आपको सेपरेटली अमेंडमेंट्स नहीं पढ़ने, इस बैच के अंदर में मैं सब कुछ कवर कर दे रहा हूं नए सेक्शन के साथ भी। इनफैक्ट 3 अक्टूबर 2019 तक जितना जो कुछ आया है सब कवर्ड है, राइट? और इसीलिए मैं यहां पे लाइव बैच के अंदर में मॉड्यूल वाइज नोट्स दे रहा हूं जानबूझ के, और 31 अक्टूबर तक का तो जानबूझ के मैं नहीं दे रहा हूं, आगे के मॉड्यूल। लॉजिक बड़ा क्लियर है, अमेंडमेंट्स आ रहे हैं, और मेरी पूरी इच्छा है कि जब दो तो पूरा 100% दो, क्योंकि एज एन एवरेज स्टूडेंट मैं समझ सकता हूं बच्चे का परेशानी क्या है। रेगुलर बुक लेके घूम, फास्ट ट्रैक बुक लेके घूम, अमेंडमेंट के पेपर लेके घूम, केस लॉ के पेपर लेके घूम, अकेले डीटी का गट्ठा इतना बड़ा बनता है उसका। सो जानबूझ के हम यहां पे भी एक एक मॉड्यूल इश्यू कर रहे हैं, तो पेशेंस रखिएगा, राइट? हो सकता है आप जब पेनड्राइव या ऑनलाइन डाउनलोड्स में देख रहे होंगे तो आपको एक ही नोट्स आया होगा, तो बचे हुए नोट्स आपको आ जाएंगे, डोंट वरी। बट मैं खुद उसे अमेंड कर रहा हूं, मैं क्वेश्चन बैंक जानबूझ के रिलीज नहीं किया। मेरा क्वेश्चन बैंक तैयार हो गया था, मैंने जानबूझ के क्वेश्चन बैंक रिलीज नहीं किया। क्यों नहीं रिलीज किया? इश्यू हो गया, आ गए वहां पे अमेंडमेंट, उन क्वेश्चंस को फिर से चेंज करना पड़ा। साहब हाइट तो ये है, जिन जिन लोगों ने मई 20 की क्लासेस लगा ली है, कंप्लीट भी कर ली है, नवंबर 20 की लगा ली, कंप्लीट भी कर ली है, खुद इंस्टीट्यूट ने अब तक मॉड्यूल नहीं निकाला है, चेक कीजिए। हर टीचर ने मेहनत करके कर डाला, इंस्टीट्यूट ने अब तक नहीं निकाला है। बर्डन है सर, बर्डन है, और कुछ नहीं है, बर्डन है सिर्फ हमारे ऊपर। तो सो एमसीक्यू बुक और क्वेश्चनेयर बुक जो है ये चल रहा है, मैं चाहता हूं पूरा का पूरा अमेंडमेंट हो, और इसी के लिए मैं इसे नवंबर तक के निकालूंगा, राइट? जब तक आपका एक कोर्स कंप्लीट होगा वो। जिन जिन लोगों ने ऑलरेडी ले लिया है उन्हें अभी तक के एमसीक्यू बुक और क्वेश्चनेयर नहीं मिले होंगे, डोंट वरी, मैं आपको पूरे अमेंडेड ही दूंगा, राइट? चले आइए फटाफट आगे बढ़ते हैं। हिस्ट्री समझी अब तक हमने, इस हिस्ट्री से क्या निकल के आया? आपके लिए 2 सेक्शन नए, 115 BAA एंड 115 BAB। हालांकि सेक्शन बड़े इजी हैं और इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको डरना है, ये बहुत इजी सेक्शन है, सिर्फ समझ लेना है। सो आइए अच्छी से प्यार से एक एक पॉइंट को लिखते हैं। सबसे पहले तो यहां आओ, कंपनी, डोमेस्टिक कंपनी, राइट? इसकी कैटेगरी 1, इफ इन प्रीवियस ईयर 17-18 टर्नओवर डज नॉट एक्सीड 400 करोड़, अप टू 1 करोड़ टोटल इनकम इंटू 30% प्लस 3%, 1 करोड़ वेट नॉट 30% 25%, आई स्टैंड करेक्टेड,
total income and not 3%, that should be 4%. Total income into 25% plus 7% plus 4%. That 7% denotes the surcharge in case of domestic company. Above 10 crore, total income into 25% plus 12% plus 4%. So if in the previous year of any domestic company, previous year 17-18, turnover does not exceed 400 crore, the tax rate is 25%. Second situation, other company. That means the company incorporated after 1/4/2018 or incorporated prior but turnover exceed 400 crore. Up to 1 crore. Total income into 30% plus 4%. 1 crore to 10 crore, total income into 30% plus 4%, 7% plus 4%, above 10 crore, total income into 30% plus 12% plus 4%. I think these provisions are the old provisions jo domestic company ke liye hai existingly. Ab yahan pe new category add hui by taxation ordinance 2019. Do nae section altogether introduce kiye gaye. Do nae section altogether introduce kiye gaye. Right? Hum likhenge pehle ये समझ ले, इनकी कंडीशन समझ ले. यहां पे आइए, थर्ड कैटेगरी डालिए, सेक्शन 115 बीएए रिड्यूस टैक्स रेट्स फॉर डोमेस्टिक कंपनी. Reduce tax rates for domestic company. यहां पर लिख के रखिए refer notes for detailed conditions. चाहे तो notes का page number भी डाल सकते हैं 1.11. अच्छा, जो लोग इसे नवंबर के लिए देख रहे हैं बेटा, जो लोग इसे नवंबर 20 के लिए देख रहे हैं, आप लोगों को बता दूं, हो सकता है नवंबर तक इसमें कुछ और अमेंडमेंट्स आए और मैं इस चैप्टर में एक आधी पेज ऐड कर दूं, तो पेज नंबर आगे पीछे हो जाए तो देख लेना. ऐसा मत करना कि सर आपने तो यही पेज बोला था, इसमें तो आया नहीं, है ना. तो उतना अकॉर्डिंगली सेंसिबल रखना, अपने आप को थोड़ा फ्लेक्सिबल रखना. नया सेक्शन आया, सेक्शन 115 BAA, अ रिड्यूस्ड टैक्स रेट फॉर डोमेस्टिक कंपनी. पहला सवाल, ये रिड्यूस्ड मतलब क्या? रिड्यूस्ड फ्रॉम 25% और 30% हुमसोएवर कैटेगरी यू आर इन. समझ में आई बात? मतलब ये जो रिड्यूस की ये लोग बातें कर रहे हैं, ये रिड्यूस दोनों कंपनीज को एप्लीकेबल है,
जो 25% में आती थी या जो 30% में आती थी, दे कैन ऑप्ट फॉर, दे मेरे वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, दे कैन ऑप्ट फॉर सेक्शन 115 BAA, यानी जो कंपनीज 25% या 30% पे है, दे कुड ऑप्ट फॉर 115 BAA इफ द फॉलोइंग कंडीशंस आर सेटिस्फाइड, द टैक्स रेट विल बी रिड्यूस्ड. लेट्स चेक द व्हाट इज द कंडीशंस. पेज नंबर 11, सेक्शन 115 BAA, न्यू रिड्यूस टैक्स रेट्स फॉर डोमेस्टिक कंपनी एज इंसर्टेड बाय द ऑर्डिनेंस. द फॉलोइंग कंडीशंस नीड टू बी सेटिस्फाइड इन ऑर्डर टू अवेल द बेनिफिट ऑफ लोअर टैक्स रेट. मैं कंडीशन पढ़ाने से पहले ये वाला पार्ट पढ़ाना चाहता हूं. पॉइंट नंबर फिफ्थ पहले पढ़ें. द कंपनी हैज ऑप्टेड फॉर दिस स्कीम इन द प्रिस्क्राइब मैनर. द कंपनी हैज ऑप्टेड द स्कीम इन द प्रिस्क्राइब मैनर, मतलब आपको अगर इस सेक्शन का बेनिफिट लेना है तो यू नीड टू ऑप्ट दिस स्कीम. ऑप्ट दिस स्कीम का मतलब क्या है, यानी जाहिर सी बात है ये लोग ITR कंपनीज के लिए कौन सा होता है बेटा? बहुत बढ़िया, मस्त. कंपनी के लिए ITR कौन सा होता है ये पता नहीं, क्यों? क्योंकि हमें तो सिर्फ कंपनी सिलेक्ट करना होता है ना सॉफ्टवेयर में. ITR 6 कौन सा? ITR 6. यानी ये जो आप बोल रहे हैं, द कंपनी विल ऑप्ट फॉर दिस स्कीम इन द प्रिस्क्राइब मैनर, जहां तक मेरा मानना है ये लोग अब जब नया ITR रिलीज करेंगे फॉर द पर्पज ऑफ द असेसमेंट ईयर 2021, ये लोग वहीं एक ऑप्शन देंगे फाइलिंग अंडर नॉर्मल स्कीम 115 BAA और 115 BAB, ये वहीं देंगे एक सिचुएशन. क्योंकि अब तक इन्होंने ये नहीं बताया ये प्रिस्क्राइब मैनर क्या है. इन्होंने प्रोविजन तो ला लिया 20 सितंबर को, आज करीब 4 या 5 अक्टूबर हो रही है, माइट भी 6 शायद, पर उनने ये नहीं बताया अभी तक के कि प्रिस्क्राइब मैनर क्या होगा, हाउ टू ऑप्ट फॉर दिस स्कीम, यानी इससे रिलेटेड रूल्स आने अब भी बाकी हैं सर, यानी आपको कुछ और भी पढ़ना होगा आगे चल के, राइट? सो कंपनी हैज ऑप्टेड दिस स्कीम इन द प्रिस्क्राइब मैनर बिफोर फाइलिंग ROI. अब ये वर्ड मुझे जरा कंफ्यूज करता है, बिफोर फाइलिंग ROI, ये कंसर्न वाला वर्ड भी है, बिकॉज अगर वो कह रहे हैं बिफोर फाइलिंग ROI, मतलब या तो पहले ऑप्ट करना पड़ेगा या तो रिटर्न भरते टाइम ऑप्ट करना पड़ेगा सबमिशन से पहले. हाउएवर वंस द कंपनी हैज टेकन ऑप्शन इट कैन नॉट विड्रॉ, रिस्ट्रिक्टिव प्रोविजंस है. अगर आपने एक बार ये ऑप्ट कर लिया तो फिर आप इसे विड्रॉ नहीं कर सकते. तो अगर आपको करना भी है, सो एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट कंपनी सेक्रेटरी CMA, और अगर आप उस कंपनी को हैंडल कर रहे होंगे एज अ आर्टिकल, आपको डायरेक्टर्स की एक मीटिंग लेनी चाहिए, उस ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर्स की एक मीटिंग लेनी चाहिए अपने बॉस के साथ, और एक प्रेजेंटेशन बना के देना चाहिए आपको इस सेक्शन का उन्हें, ताकि आपके बॉस पे भी इंप्रेशन पड़े और कंपनीज का भी इंप्रेशन आपके ऊपर पड़े, राइट? एक प्रेजेंटेशन बना के आपने उन्हें देना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है एज आर्टिकल, क्योंकि आपका नॉलेज भी इंक्रीज करेगा और उनका नॉलेज भी इंक्रीज करेगा. और उन्हें आपने ये पूछना चाहिए, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है, आपने उन्हें ये पूछना चाहिए कि क्या सर हम एग्जिस्टिंगली 30% ले और मैट क्रेडिट कंटिन्यू करें, या फिर हम इस नए कैटेगरी में हम ऑप्ट हो जाएं. तो ये इमीडिएट आपको लेना चाहिए, मेरे को ऐसा लगता है ये इमीडिएट मीटिंग आपने लेनी चाहिए और ये उन्हें बताना चाहिए. क्योंकि कई, मैं जानता हूं ऐसे कई लोग हैं जिनको ये तो पता है दैट सर्टन रेट इज कट, बट उन्हें ये कंडीशन है, ये प्रोविजन है, ये नहीं पता है. तो आज यहां पे सीख लो, पढ़ लो, और जितने तुम्हारे दोस्त होंगे उन सबको बोलो ये चीज करने को, या तो मेरा ये लेक्चर उन तक के पहुंचाओ कि बॉस ऐसा ऐसा कुछ है. इसीलिए मैंने पहले कंडीशन नंबर 5 पढ़ाई. कंडीशन 5 क्या है? कंपनी नीड टू ऑप्ट द स्कीम प्रायर टू फाइलिंग द रिटर्न, एंड वंस दिस स्कीम इज ऑप्ट देन इट कैन नॉट बी विड्रॉन. आइए कंडीशंस क्या क्या है. कंपनी शुड बी अ डोमेस्टिक कंपनी, पहला कंडीशन. ये बेनिफिट प्राइवेट कंपनी के लिए नहीं है, कंपनी शुड बी अ डोमेस्टिक कंपनी, राइट? एट द सेम टाइम रजिस्टर में लिखिए ए कंपनी शुड बी
डोमेस्टिक कंपनी। अब मैं इसका एनालिसिस करता हूं, ये डोमेस्टिक कंपनी मतलब क्या होनी चाहिए। सर क्या प्राइवेट कंपनी इसको ऑप्ट कर सकती है? आंसर इज यस। सर क्या पब्लिक कंपनी इसे ऑप्ट कर सकती है? आंसर इज यस। क्या ओपीसी इसे ऑप्ट कर सकती है? आंसर इज यस। सर क्या लिस्टेड कंपनी सेक्शन को ऑप्ट कर सकती है? आंसर इज यस। सर क्या अनलिस्टेड कंपनी सेक्शन को ऑप्ट कर सकती है? आंसर इज यस। सर दे हैव सेड इट शुड बी अ डोमेस्टिक कंपनी। यूजिंग द इंफरेंस ऑफ लॉ मैंने यहां इसका इंटरप्रिटेशन भी दिया है कि जब आप कह रहे हैं डोमेस्टिक कंपनी, ताकि आपको कोई डाउट ही ना रहे, पढ़ो तो हद कर दो वरना प्रोग्राम रद्द कर दो। डिटेल समझिए, क्या पब्लिक प्राइवेट लिस्टेड अनलिस्टेड कंपनी इसे ऑप्ट कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है। इन कंपनीज को एनुअल टर्नओवर का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जैसा कि मैं कह रहा था 30% वाली कंपनी भी 22% ऑप्ट कर सकती है, टर्नओवर का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है इनको। तीसरा, इनके शेयर होल्डर सर सारे रेसिडेंट हुए तो फर्क नहीं पड़ता, इनके सारे शेयर होल्डर नॉन रेसिडेंट हुए तो फर्क नहीं पड़ता। गेम शेयर होल्डिंग का है ही नहीं, गेम है कंपनी का कैटेगरी क्या है, इज इट अ डोमेस्टिक कंपनी, गेम ओवर, कैन टेक द बेनिफिट। सच कंपनी मे बी कंट्रोल्ड बाय डोमेस्टिक एंटिटी और फॉरेन एंटिटी, इवन इफ इट इज अ कंट्रोल्ड कंपनी, राइट। लेट से पेप्सी फॉरेन कंपनी, पेप्सिको इंडिया इज कंट्रोल्ड बाय पेप्सिको फॉरेन, वेदर दिस कंपनी इन इंडिया कैन ऑप्ट फॉर दिस स्कीम? यस, बिल्कुल ऑप्ट कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो पब्लिक कंपनी, प्राइवेट कंपनी, अनलिस्टेड कंपनी, ओपीसी, लिस्टेड, अनलिस्टेड, हैविंग अ रेसिडेंट शेयर होल्डर, नॉन रेसिडेंट शेयर होल्डर, कंट्रोल्ड बाय डोमेस्टिक कंपनी, कंट्रोल्ड बाय फॉरेन कंपनी, डजंट मैटर। मान लीजिए होल्डिंग ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर पा रही होगी, पर सब्सिडरी ये सेटिस्फाई कर रही है, क्या सब्सिडरी लोअर रेट ले सकती है? क्या 100% ओन सब्सिडी है? आंसर इज यस, इवन इफ कंट्रोल्ड बाय डोमेस्टिक एंटिटी और फॉरेन एंटिटी। तो होल्डिंग का भले ही 30% रेट होगा, सब्सिडरी इसको ऑप्ट कर सकती है न्यू स्कीम को। नेक्स्ट, इट मे बी न्यूली इनकॉर्पोरेटेड कंपनी और एग्जिस्टिंग कंपनी, फर्क नहीं पड़ता, अगर कोई एग्जिस्टिंग कंपनी है वो भी ऑप्ट कर सकती है, न्यूली इनकॉर्पोरेटेड होगी वो भी ऑप्ट कर सकती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट एनालिसिस, देर इज नो रिस्ट्रिक्शन एज टू फॉर्मेशन ऑफ कंपनी। जब मैंने सेक्शन को पूरा एनालाइज किया मुझे पता चला फॉर्मेशन ऑफ कंपनी पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, लेट्स अंडरस्टैंड, इफ अ फर्म इज कन्वर्टेड इन टू अ कंपनी, इट इज नॉट बॉर्न एज अ कंपनी, इट इज कन्वर्टेड इन टू अ कंपनी। लेट्स से अ फर्म इज कन्वर्टेड इन टू कंपनी और प्रोप्राइटर इज कन्वर्टेड इन टू कंपनी, वेदर सच कंपनी कैन टेक दिस बेनिफिट ऑफ 20 रिड्यूस टैक्स रेट? आंसर इज येस। There is no restriction on formation of company. That is, if a proprietor is converted into a company, the converted company will be eligible for exemption. Lawmaker ne law likhte vakt se pe ki baat kahi. It should be a domestic company. Ye jitne analysis the, ye analysis sab nikle Finance Minister Nirmala Sitaraman ji ke detailed press notes se. क्योंकि जब प्रेस नोट चल रहा था ये क्वेश्चंस भी पूछेगा, और जब प्रेस नोट बाहर आया आई रीडेड द होल प्रेस नोट, और वहां जब क्वेश्चंस पूछे गए, एफएक्यूज आए, तब उन्होंने इन सारी बातों का जवाब दिया। तो 100% ऑथेंटिक पॉइंट्स, इसके अंदर में आप कुछ भी कर सकते हैं, ये सारे पॉइंट। हालांकि इंस्टीट्यूट इतने अलग अलग तरीकों से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता था, एज अ टीचर ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि आपके सामने हर एंगल ला करके रख दूं, राइट। सो फर्स्ट कंडीशन, इट शुड बी अ डोमेस्टिक कंपनी। सेकेंड कंडीशन जरा डेंजर है, टोटल इनकम इज कंप्यूटेड विदाउट क्लेमिंग द फॉलोइंग डिडक्शन। नेक्स्ट लिखिए, बी, टोटल इनकम इज कंप्यूटेड विदाउट क्लेमिंग स्पेसिफाइड डिडक्शंस सवाल कौन कौन से डिडक्शन? अगर आप डायरेक्ट पढ़ेंगे तो सिर्फ सेक्शन लिखा है,
मैंने थोड़ी सी मेहनत और की और ये सेक्शन किससे रिलेटेड है वो भी लिख दिया. डिडक्शन अंडर 10AA, उसने एक्सपोर्ट्स का जो एसईजेड एक्सपोर्ट्स का बेनिफिट है ये क्लेम नहीं करना है. एसईजेड एक्सपोर्ट्स का जो बेनिफिट है, जो हम 10AA में बेनिफिट लेते हैं 100% एक्सपोर्ट्स के केस में, वो बेनिफिट क्लेम नहीं करना है. अगर आप 30% में हैं, एसईजेड बेनिफिट ले रहे होंगे, वो छोड़ दो, 22% पे आओ और सीधा सीधा ये डिडक्शन लेना बंद कर दो. एडिशनल डेप्रिसिएशन अंडर सेक्शन 32, यू कैन क्लेम नॉर्मल डेप्रिसिएशन बट यू कैन नॉट क्लेम एडिशनल डेप्रिसिएशन. डिडक्शन अंडर 32AD, इन्वेस्टमेंट अलाउंस. बैकवर्ड एरिया में जा करके, एपी, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना के बैकवर्ड एरिया में जाके कोई यूनिट सेटअप करता है तो उसे 15% का डिडक्शन मिला करता था, आप वो भी क्लेम मत करो. टी डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर साइट रिस्टोरेशन फंड, इसका कोई डिडक्शन आप क्लेम नहीं करेंगे. साइंटिफिक रिसर्च एक्सपेंडिचर्स, इन हाउस रिसर्च एक्सपेंडिचर्स 35, 35 2AB, इनका आपको डिडक्शन क्लेम नहीं करना है. स्पेसिफाइड बिजनेस अंडर 35AD, ये ह्यूज बेनिफिट हटा रहे हैं सर, इन्हें शायद समझ नहीं आ रहा कि कंपनी, आपने बोल तो दिया, यू नो मार्केटिंग बहुत अच्छे से कर दिया कि हमने कंपनी का टैक्स रेट रिड्यूस कर दिया, पर इसका बहुत लार्ज इंपैक्ट है कंपनी के लिए, कभी भी बेनिफिट है इन सेक्शंस में बेनिफिट लेना. 35AD में कैपिटल एक्सपेंडिचर, 37(1) में रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के डिडक्शन मिल जाते हैं, ये बहुत बड़े डिडक्शन है एज कंपेयर टू योर 3% बेनिफिट. मेरा पर्सनल ओपिनियन ये कहता है कंपनी ने नॉर्मल रेट फॉलो कर देना चाहिए और इनके चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए. ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, हो सकता है मैं गलत हूं, ये प्रूव होगा, डिपेंड करता है आगे कंपनी इसे ऑप्ट करती है क्या. स्कीम तो लेके आ गए ये लोग, कंपनी इसे ऑप्ट करती है क्या, अब इस साल के रिटर्न फाइलिंग्स में पता चलेगा कि ये स्कीम सक्सेसफुल हुई या अनसक्सेसफुल हुई. हालांकि मैंने एक दो कैलकुलेशन करके देखे, ऑनेस्टली मैंने एक दो कैलकुलेशन करके देखे, मुझे समझ आया कि यू नो कंपनी को 25% या 30% ऑप्शन ज्यादा बेटर है एज कंपेयर टू 22% वाला ऑप्शन. हालांकि मैंने इसमें कुछ अजम्पशंस लिए, कुछ पैरामीटर्स लिए, बट हर केस में ऐसा होगा ये जरूरी नहीं है. 35 CCD CCD C के डिडक्शन नहीं लेना है. एग्रीकल्चर एक्सटेंशन प्रोजेक्ट, स्किल डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर के डिडक्शन आपको नहीं लेने हैं. एनी डिडक्शन अंडर चैप्टर 6A बट अदर देन 80JJAA, चैप्टर 6A का कोई डिडक्शन नहीं लेना है. हालांकि 80JJAA का डिडक्शन होगा न्यू एम्प्लॉयमेंट स्कीम वाला, वो चलेगा, वो छोड़ के आप कोई और डिडक्शन नहीं लेंगे चैप्टर 6A का, 80C to 80U. मतलब टेक्निकली तुम कोई डिडक्शन नहीं लोगे, बड़े जितने भी तुम्हारी इनकम को खत्म कर देते हैं तो हम तुम्हें 22% का रेट देंगे. बहुत बेहतर सर, बहुत बेहतर, क्या मजा लाई है आपने. अब पता है क्या होगा, इंस्टीट्यूट को इतने क्वेश्चन मिल गए, क्वेश्चन में सिर्फ एक लाइन डालनी है, कंपनी हैज डिसाइडेड नॉट टू टेक द डिडक्शन अंडर 10AA, इंस्टेड ऑप्ट फॉर अ स्कीम ऑफ सेक्शन 115BAA, कंप्यूट द टैक्स लाइबिलिटी ऑफ कंपनी. खत्म. अगर किसने 115BAA नहीं पढ़ा होगा या ये डिडक्शन उसको याद नहीं रहा होगा, वो पहले तो ये बात पे कंफ्यूज हो जाएगा स्टूडेंट कि ये है क्या, और फिर उसको याद आना चाहिए कि ये भी रेट है. सो द कंपनी शुड बी अ डोमेस्टिक कंपनी. सेकेंड, इट शुड कंप्यूट द टोटल इनकम विदाउट एनी डिडक्शन एज स्पेसिफाइड. थर्ड, टोटल इनकम ऑफ कंपनी इज कैलकुलेटेड विदाउट एडजस्टिंग ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस फ्रॉम एनी अर्लियर ईयर, मोर ओवर सच लॉसेस विल नॉट बी कैरिड फॉरवर्ड. किसी ने भी ईमानदारी से आर्टिकलशिप की होगी और अगर उसने कंपनी का काम किया होगा, तीसरे ही पॉइंट पे वो मेरे बात से अग्री हो जाएगा, तीसरे ही पॉइंट पे वो मेरी बात से अग्री हो जाएगा, सरहद भाइयात स्कीम है, सिर्फ चमकाने के लिए लाई गई है कि देखो हमने रिड्यूस किया. क्या रिड्यूस किया, सब कुछ तो छीन लिया. आई लाइक यू एज अ फ्रेंड, इसका क्या मीनिंग होता है भाई, नहीं आप बताइए ना मेरे को क्या मीनिंग होता है इसका. आई लाइक यू एज अ फ्रेंड, कहना क्या चाहते हो भाई, क्यों कर रहे हो ऐसी हरकतें.
आपने हमसे मैट छीन लिया, मैट क्रेडिट छीन लिया, लॉसेस सेट ऑफ करने देंगे नहीं, डिडक्शन हम देंगे नहीं, तो आप 22% ले लीजिए। साहब कितनी कंपनीज होंगी जो ये बेनिफिट सच में उठा पाएगी? कई कंपनीज के लॉसेस चल रहे हैं, उनके लिए लॉसेस सेट ऑफ करना कभी भी बेहतर ऑप्शन है। जो कंपनी अमलगमेशन करने वाली होगी वो अमलगमेशन डिसीजन लेने से पहले ये देखेगी इसने 115 बीबीए तो बीएए तो ऑप्ट नहीं किया है, क्योंकि ये लॉस अब ऐसा। इस लाइन का मीनिंग क्या हो रहा है पता है? इस लाइन का इंटरप्रिटेशन ये है, जो लॉस कैरी फॉरवर्ड होने थे अब नहीं होंगे, ना वो सेट ऑफ होंगे, मतलब उसको आज ही लैप्स मान लीजिए, उसको आज ही क्या कीजिए, लैप्स मान लीजिए। अगर इस ऑप्शन में आप ऑप्ट कर रहे हैं तो उसको आज ही क्या मान लो, लैप्स मान लो ऑफिस, उसको आज ही क्या मान लो, लैप्स मान लो। ईमानदारी से तुम बताओ स्कीम काम की है? बिल्कुल काम की स्कीम नहीं है। प्रैक्टिकल लाइफ में आप शायद वर्ड नहीं समझे, प्रैक्टिकल लाइफ में थियोरेटिक्स ने इसमें तुम्हारा सिलेबस भी बढ़ा दिया और एग्जामिनर का स्कोप भी बढ़ा दिया। कोई काम की स्कीम नहीं, हद घटिया स्कीम मेरे हिसाब से, मेरा जितना सीमित नॉलेज है उस हिसाब से, हो सकता है मैं गलत हूं। प्रैक्टिकली हर कंपनी के लिए ये अलग बेनिफिट देगी, डिपेंडिंग अपॉन उसका वर्क स्कोप क्या है। नेक्स्ट, टोटल इनकम ऑफ कंपनी सो कैलकुलेटेड आफ्टर क्लेमिंग डेप्रिसिएशन। वी ऑल्सो नो दैट दैट डेप्रिसिएशन इज अलाउड, एडिशनल डेप्रिसिएशन इज नॉट अलाउड। कंपनी ऑप्टेड फॉर दिस स्कीम मस्ट ऑप्ट फॉर दिस स्कीम बिफोर फाइलिंग रिटर्न ऑफ इनकम। सो तीसरा पॉइंट लिखिए, नो एडजस्टमेंट ऑफ ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस। हालांकि यहां मैं एक बात इंटरप्रिटेशन की आपसे कहना चाहूंगा, ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस एडजस्ट नहीं हो सकते, करंट ईयर बिजनेस लॉस आप सेट ऑफ कर पाओगे। दे सेड कोई ब्रॉट फॉरवर्ड लॉस है वो एडजस्ट नहीं होगा। इसका ट्रू इंटरप्रिटेशन ये है, करंट ईयर लॉस यू कैन सेट ऑफ, ब्रॉट फॉरवर्ड एडजस्ट नहीं होगा। समझ में आई बात? फर्दर सच लॉस विल नॉट बी कैरिड फॉरवर्ड, सच लॉस विल नॉट बी कैरिड फॉरवर्ड। And fourth, fourth, compute the total income, compute the total income After claiming, बोलो भाई, depreciation, after claiming depreciation, चार conditions है, दिखने को चार दिख रही है, पीछे का तुमने डिटेल पढ़ के आ गए। कंपनी should be a domestic company, should not claim any deduction, no adjustment for brought forward losses and compute the total income after claiming depreciation. If all these conditions are satisfied and company must have opted for the scheme, ye bhi likh do, company opted for the scheme, if above conditions are satisfied, check kijiye, if above conditions are satisfied, then the tax rate is 22%, surcharge reduced to 10%, cess 4%. Please take on a calculator, 22 plus 10% plus 4%, that's 25.168, that's 25.17% is the effective rate. That's how effective rate arised.
समझ में आई बात? सो नेक्स्ट पॉइंट, इफ ऑल कंडीशंस आर सैटिस्फाइड, इफ अबव कंडीशंस आर सैटिस्फाइड, इफेक्टिव टैक्स रेट 25.17%, दैट इज 22% टैक्स प्लस 10% सरचार्ज प्लस 4% सेस. नाउ पॉइंट टू बी नोटेड, सरचार्ज विल बिकेम मैंडेटरी एंड नॉट बियॉन्ड 1 crore. दिस इज ऑल्सो अ लूप होल इन दिस प्रोविजन. यहां सरचार्ज डायरेक्टली मैंडेटरी हो जाएगा. Is that done? Next line पढ़िए, आपका दिल खुश हो जाएगा. If option is exercised under section 115 BAA, MAT provision is not applicable under section 115 JAA. However, the benefit of brought forward credit shall be available. ये 20 September का लाइवा provision है. Word पढ़िए. और बिल्कुल 20 September के बाद 11वें दिन ही इसे बदल दिया गया. 12 दिन का शोक तो मना लेते, 11वें दिन बदल दिया साहब. 2 अक्टूबर को एक क्लैरिफिकेटरी सर्कुलर आया है और वो क्लैरिफिकेटरी सर्कुलर मैं आपको रीड करके बताता हूं जानबूझ के. और वो क्लैरिफिकेटरी सर्कुलर भी आपके नोट्स में है, मैं रीड कर रहा हूं, 2 मिनट का समय दीजिए. इसके साथ ही रीड करना बहुत जरूरी है क्योंकि वो अभी इन्होंने क्या बोला, इफ ऑप्शन इज एक्सरसाइज मैट इज नॉट एप्लीकेबल, हाउएवर क्रेडिट शैल बी अवेलेबल, द बेनिफिट ऑफ ब्रॉट फॉरवर्ड क्रेडिट शैल बी अवेलेबल. बाद में इस प्रोविजन को ये लोग क्या करते हैं, क्लैरिफिकेटरी सर्कुलर ला करके हटा देते हैं. इसमें टाइम लग रहा है, कोई बात नहीं, मैं आपको कल डायरेक्टली इसी के ऊपर दिखा दूंगा. सो प्लीज राइट डाउन इन योर रजिस्टर, इफ ऑप्शन इज एक्सरसाइज्ड मैट इज नॉट एप्लीकेबल, बस इतना पॉइंट लिख के रखिए. आगे वाला पार्ट को रोक दीजिए, द बेनिफिट ऑफ ब्रॉड फॉरवर्ड, उसको रोक दीजिए, बस इतना पॉइंट लिख के रख दिए, मैट इज नॉट एप्लीकेबल. चलो पूरा टैक्स रेट्स में जाते हैं. सर इसके पहले वाला लेक्चर देखोगे ना, आई थिंक बेसिक 1 या 2 लेक्चर है, इस बार बेसिक ही 3 लेक्चर जाएंगे बिकॉज ऑफ दिस अमेंडमेंट्स. डोमेस्टिक कंपनी क्या पॉइंट है, अगर प्रीवियस ईयर 17-18 में टर्नओवर कितने से नीचे है 400 crore, 25%, अदर कंपनी 30%, अगर कंपनी चाहे तो वो इस स्कीम को ऑप्ट कर सकती है. 115 BAA, कितनी कंडीशन सेटिस्फाई करनी है, 5. कंपनी शुड बी अ डोमेस्टिक कंपनी, टोटल इनकम कंप्यूटेड विदाउट क्लेमिंग एनी डिडक्शन अंडर द स्पेसिफाइड सेक्शन, no adjustment for brought forward losses and further carry forward will also not be allowed, compute the total income after claiming depreciation, and company has opted for the scheme.
If all these conditions are satisfied, the effective tax rate is 25.17% plus MAT is not applicable. MAT is not applicable. ये आया एक provision. अब आते हैं हम दूसरे provision पे, right? इससे related circular बाकी है, पर वो मुझे बाद में लेना पड़ेगा क्योंकि वो दोनों को इफेक्ट करेगा. एक और सेक्शन आया, सेक्शन 115 BAB, राइट. सुनिए साहब, ये क्या सेक्शन है? ये सेक्शन लाया गया 1 अक्टूबर के बाद जो कंपनीज इनकॉर्पोरेट होने वाली है उनके लिए. आइए इसके प्रोविजन पढ़ते हैं. यहां आओ, गिव द नेक्स्ट हेडिंग, सेक्शन 115 BAB. न्यू डोमेस्टिक कंपनी. अब तक हमने फॉरेन कंपनी की बात ही नहीं की, हम डोमेस्टिक कंपनी के टैक्स रेट में चल रहे हैं. पॉइंट नंबर ए, कंपनी शुड बी डोमेस्टिक कंपनी. मुझे बताइए, डोमेस्टिक कंपनी लिस्टेड चलेगी, अनलिस्टेड चलेगी, पब्लिक प्राइवेट ओपीसी चलेगी, शेयर होल्डर रेसिडेंट हो नॉन रेसिडेंट हो फर्क पड़ता नहीं. इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहां कन्वर्जन वाला पार्ट नहीं लिखा है. पूछो क्यों, पूछो ना क्यों, कैसे लिखेंगे, कंपनी न्यू है, कन्वर्ट कहां से होके आएंगी. समझ में आई बात, क्यों नहीं लिखा. तो इस पे सवाल मत पूछिएगा कि सर आपने ऊपर तो लिखा था कन्वर्ट होके आई तो, और यहां पे, अरे वहां पे कुछ एग्जिस्टिंग था, यहां कंपनी न्यू फॉर्म कर रहे हैं इस सेक्शन में. द कंपनी हैज बीन सेटअप एंड रजिस्टर्ड आफ्टर 1st October 2019 एंड कमेंस द मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी बिफोर 23. बीजेपी का टर्म खत्म होगा 19, 20, 21, 22, 23 रीलेक्शन ईयर है. समझ में आई बात, पॉलिटिक्स हैज अ लॉट टू डू विद टैक्सेशन. सो राइट डाउन, कंपनी इज रजिस्टर्ड आफ्टर 1st October 2019 and commence the operation on or before 31st March 2023. डन, ये हुई दो चीजें. तीसरा, कंपनी हैज बीन नॉट फॉर्म्ड बाय स्प्लिटिंग अप और रिकंस्ट्रक्शन, हाउएवर कंडीशन इज नॉट एप्लीकेबल फॉर अंडरटेकिंग फॉर्म्ड एज अ रिजल्ट ऑफ रिवाइवल बाय अ पर्सन अंडर सेक्शन 33B. हाँ, अगर कंपनी स्प्लिटअप और रिकंस्ट्रक्शन से नहीं आना चाहिए, अगर लॉ प्रोसीजर के हिसाब से उसे रिवाइव किया गया है तो चलेगा. कंपनी डू नॉट यूज ओल्ड प्लांट एंड मशीनरी, हाउएवर प्लांट एंड मशीनरी हैज गॉट टू एक्सेप्शन. पहला, इफ द वैल्यू ऑफ ट्रांसफर्ड असेट डज नॉट एक्सीड 20% ऑफ द टोटल वैल्यू ऑफ प्लांट एंड मशीनरी यूज इन बिजनेस. सेकेंड हैंड प्लांट एंड मशीनरी भी चलती है, पर 20% से ज्यादा वैल्यू ऑफ टोटल असेट्स की नहीं होनी चाहिए. फर्दर, प्लांट एंड मशीनरी इन imported from outside India shall also be treated as new. So, C point, company has not formed by splitting up or reconstruction
D. Company should use new plant and machinery except in two cases. The company does not use any building previously used as hotel or convention center. अजीब वो गरीब कंडीशन नहीं ला रहे साहब आप? क्या तकलीफ है अगर वो वहां चल जाए तो? सर्विस इंडस्ट्री को बेनिफिट देने की इच्छा नहीं है ना आपकी? क्लियरली दिख रहा है, होटल सर्विस इंडस्ट्री, कन्वेंशन सेंटर सर्विस इंडस्ट्री, ऑब्जेक्टिव क्या है? मैन्युफैक्चरिंग को फोकस करो. लिखो ई. कंपनी डू नॉट यूज द बिल्डिंग ऑलरेडी यूज फॉर होटल और कन्वेंशन सेंटर. Another point. Company is not engaged in any other business other than manufacturing. अभी तो ये बात कही मैंने, आपका objective ही manufacturing है. हालांकि practical life में अगर मैं आपसे बात करूं तो service industry is growing more as compared to manufacturing industry. आपने service industry को तो कोई benefit ही नहीं दिया मैडम. सच में ये अजीब है. मैं आपको कहता हूं आज मैन्युफैक्चरिंग से ज्यादा सर्विस इंडस्ट्री वर्क कर रही है. उबर ओला इनके प्रॉफिट्स देखिए सर आप. सर्विस इंडस्ट्री इज ऑपरेटिंग मोर. फूड पांडा एमेजॉन इनके ऑब्जेक्टिव्स देखिए सर. सर्विस इंडस्ट्री ज्यादा वर्क कर रही है. अर्बन क्लैप्स सर्विस इंडस्ट्री ज्यादा वर्क प्रोड्यूस कर रही है, ज्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रही है, ज्यादा इनकम प्रोड्यूस करके आपको टैक्स दे रही है. मैन्युफैक्चरिंग के लिए लाए जा रहे हो, सर्विस इंडस्ट्री के लिए प्रोविजन ही नहीं है. वो जाए बेचारे 25% 30% में. लिखिए द कंपनी इज नॉट एंगेज इन एनी अदर बिजनेस अदर देन मैन्युफैक्चरिंग. Total income is computed without claiming deduction under these sections. Section का length और depth समझ रहे हो? मस्त. Company has not claimed deduction in specified section. The total income is calculated without adjusting brought forward losses. मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं. जब आप बोल रहे हो कंपनी ही न्यू है तो brought forward losses कहां से आए? लॉ मेकर ने लॉ लिखते वक्त कुछ तो देख लेना चाहिए. अरे आप जब कह रहे हैं कंपनी न्यू है तो brought forward losses कहां से आ रहे हैं? मेरे को ये समझाएंगे? आप बोल रहे हैं इट शुड नॉट बी फॉर्म बाय स्प्लिटिंग अप और रिकंस्ट्रक्शन. आप कह रहे हैं कंपनी शुड बी न्यू आफ्टर अक्टूबर. ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस आए कहां से? जबरदस्त. सो टोटल इनकम, हालांकि इसका ओरिजिनल इंटरप्रिटेशन मैं समझाता हूं आपको. इसका ओरिजिनल इंटरप्रिटेशन वैसा नहीं है. नेक्स्ट ईयर जब आप रहेंगे, आप कंपनी तो न्यू होंगे, 15% लेंगे, पहले ईयर का लॉस दूसरे साल कैरी फॉरवर्ड नहीं हो पाएगा. समझ में आई बात? उनने लॉ मेकर ने मिस्टेक नहीं किया, उसका ओरिजिनल इंटरप्रिटेशन ऐसा है. सो टोटल इनकम
is computed without adjusting brought forward losses and such loss shall not be carried forward. Then the total income is calculated after depreciation. अगर इतनी सब एक डेढ़ पेज लिख के आपका हो गया हो तो टैक्स रेट क्या है? 15% प्लस 10% प्लस 4%. टेक इट ऑन अ कैलकुलेटर. 15 प्लस 10 प्लस 4 17.16% इज द इफेक्टिव टैक्स रेट. समझ में आई बात? लिख दो ये फोर्थ पॉइंट. इफ अबव कंडीशंस आर सेटिस्फाइड द इफेक्टिव टैक्स रेट इज 17.16%. Then, next, if the option is exercised, MAT is not applicable. However, the benefit of brought forward credit shall be available. Under Section 115 BAB, company is required to opt in the first year itself. This is a very important condition. अगर आपको 115 BAB यूज करना है तो आपको इनकॉर्पोरेशन के पहले ही साल से करना पड़ेगा. मान लीजिए इनकॉर्पोरेशन के पहले साल में आपने नहीं किया, नेक्स्ट ईयर आप ये बेनिफिट क्लेम नहीं कर पाएंगे. देन इन द नेक्स्ट ईयर यू कैन हैव टू रिजॉर्ट टू द अदर सेक्शन, माइट बी 22% वाला और 25 और 30% वाला. इफ द कंपनी इज रिक्वायर्ड टू ऑप्ट अंडर दिस सेक्शन इन द फर्स्ट ईयर इटसेल्फ, if company do not opt for section 115 BAB in the first year, then it will become ineligible company to opt for this scheme in the subsequent years. आओ तो पहले साल ही इसके अंदर आ जाओ और 15% से ले लो. If the option is exercised, MAT provision is not applicable. However, the benefit of carry forward brought forward not available as company is a new company. As company is a new company, ये वाला पॉइंट कट कीजिए, ये शायद डबल आ गया, ऊपर का कॉपी हुआ है. एक्चुअल पॉइंट ये होना चाहिए. इफ द ऑप्शन इज एक्सरसाइज अंडर सेक्शन 115 BAA, मैट प्रोविजन इज नॉट एप्लीकेबल अंडर सेक्शन 115 JB. हाउएवर द बेनिफिट ऑफ ब्रॉड फॉरवर्ड क्रेडिट नॉट अवेलेबल एज द कंपनी इज अ न्यू कंपनी. And company has opted under this scheme in the prescribed manner before filing return of income. However, once the company has taken the option, it cannot be withdrawn. So as I said, domestic company ko kitne rate hai? 4. 25%, 30%. Ye do pehle se the. Do companies nahi opt kar sakte. Company 1 October ke baad hogi, 115 BAB opt kar. Agar companies उसके पहले ही है तो उनके पास ऑप्शन है 115 BAA. इसमें इफेक्टिव टैक्स रेट नो डाउट कंपनी के रिड्यूस हो रहे हैं, पर एट द सेम टाइम कंपनी से मेजर बेनिफिट ले लिए जा रहे हैं जो गलत है. नया सर्कुलर जो आया, मैं क्लैरिफिकेशन आपको बता दूं, रीड कर दे रहा हूं आपके सामने. सिर्फ वर्ड देखिए क्या जबरदस्त लिखे हैं. It is advised
to such company having MAT credit to continue under the existing rate of 30% in case it intend to avail MAT credit. The implication of this will be company will have to compute its tax liability at an effective rate of 34.94% and liability on account of MAT under the new rate will be 17.47%. The difference will be eligible to MAT credit. इसी को clarify करते हुए उन लोगों ने वापस बोल दिया कि जो हम MAT credit आपको बोल रहे थे, हम चाहते हैं आप MAT credit ही continue करें. इसका मतलब हम चाहते हैं आप चुपचाप 30% या 25% ही follow करें और MAT credit को धूमधाम से लें. बहुत धन्यवाद साहब. ला तो लिया, करोगे क्या? हालांकि आज हमने सिर्फ प्रोविजंस पढ़ी है, कल हमें डिफरेंशियल सरचार्ज पे भी प्रॉब्लम लेना है, प्लस इनके ऊपर भी प्रॉब्लम लेंगे हम लोग, राइट? आज मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूं. सिंस ये थोड़ा सा ज्यादा ब्रॉड था, ऐसा हो सकता है आपका ध्यान इधर उधर चला गया हो कहीं पे, रिक्वेस्ट आज से आपका एक ही होमवर्क है, सिर्फ जितना आज पढ़ाया टैक्स रेट वाला पार्ट, वो टैक्स रेट वाला पूरा चार्ट और टैक्स रेट वाला पार्ट वो एक बार आप पढ़ के आइएगा, क्योंकि कल आपको अगर समझना है तो ये आज पढ़ना बहुत जरूरी है. इज दैट डन? थैंक यू सो मच फॉर द डे. बाय एंड टेक केयर.